नमो धीतरागाय नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आयरियाणं नमो वस्यायाणं नमो लोए सब साहुनं ऐसो पंच नमकारो सब पापणासनो मंगलानंच सव्येसिन परमं हवै मंगलम् ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय जय सच्चिदानंद प्रत्यक्ष दादा भगवान ने साक्षी है प्रत्यक्ष दादा भगवान ने साक्षी है वर्तमाने महाविदे क्षेत्र मा विचरता तीर्थंकर भगवान श्री सिमंदर स्वामी ने अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करूं छु वात्सल्य मूर्ति श्री दादा भगवान ने अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करूं छु तैत्रीस कोटि देवी देवताओं ने अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करूं छु वितराग शासन देव देवियों ने अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करूं छु निष्पक्षपाती शासन देव देवियों ने अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करूं छु आ क्षेत्र ना रक्षक देवी देवताओं ने अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करो छु आखा ब्रह्मांड ना जीव मात्र ना रियल स्वरूप ने अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करो छु जगत भर ना संत पुरुषों नु योग बल जगत भर ना सत पुरुषों नु योग बल अनेक प्रगट ज्ञानी पुरुष दादा भगवान नु योग बल समस्त विश्व नु कल्याण करो अनेक कल्याण करवानु निमित बनवानी हम सब महात्माओं ने परम शक्ति आपो शक्ति आपो शक्ति आपो जगत ना सर्व जीवो सुख ने शांति ने पामो जगत ना सर्व जीवो समाधान ने पामो जगत ना सर्व जीवो मोक्ष ने पामो जगत कल्याण हो जगत कल्याण हो जगत कल्याण हो जय सच्चिदानंद जय सच्चिदानंद अपने पहला जीवन में ए समझवु पड़से के सुख ए प्रकृति नो स्वभाव छे इंद्रियो नो स्वभाव छे साधन नो स्वभाव छे संबंधो नो स्वभाव छे सत्ता नो स्वभाव छे के आत्मा नो स्वभाव छे आ पहला समझवु पड़से दृष्टि अज्ञान हशे तो रिजल्ट साचु आवशे पहला नक्की करो के आ शरीर में सुख आपवानो स्वभाव छे जो सुख आपवानो स्वभाव हो तो आपणे बाळी नाखीए नहीं बोलता नहीं बधा हा के ना तो बोलो आपणे समझवा बैठा छो आपणे अहींया लेक्चर आपता समझवू छे
અને એમાં ના સમજાય તો પ્રશ્ન પૂછવાનો તમારો રાઈટ છે, પણ મિકેનિકલ કશું એક્સેપ્ટ કરવું નહીં, બ્લાઇન્ડલી એક્સેપ્ટ કરવું નહીં નથી. દુનિયાના શાસ્ત્રોમાં શું લખ્યું છે એ મારો પ્રશ્ન નથી, મને સમજાય એ મારે ફોલો કરવું છે, ના સમજાય એને મારે બ્લાઇન્ડલી ફોલો કરવું નથી. આટલા અવતાર ગયા એ ભૂલી જવાનું, જાગ્યા ત્યારથી સમજાય છે. દુનિયાના લોકો શું માને છે મારો પ્રશ્ન નથી, મારે શું માનવું એ મારો પ્રશ્ન છે. આ દુનિયામાં હું પોતે આત્મા તરીકે સ્વતંત્ર છું, કોઈનો બંધાયેલો અને દેહ તરીકે હિસાબ વાળો છું, માટે દુનિયા કરે મારે કરવું જરૂરી નથી. મારી પાસેનું અજ્ઞાન જ મને રખડાવવાનું છે, અને મારી પાસેનું અજ્ઞાન નાશ થશે તો મુક્તિ મારી જ થશે, દુનિયાની થવાની. એટલે મારો આ વ્યક્તિગત પ્રશ્ન છે કે દુનિયાનો પ્રશ્ન છે, સમજાય છે કે નહીં? કે પેલી વાતને ક્લિયર સમજો કે સુખ શરીરનો સ્વભાવ છે તો કોઈ બાળી નાખે નહીં, માટે આનો સ્વભાવ. સુખ સંપત્તિનો સ્વભાવ છે તો પછી મૂકીને જાય નહીં, સુખ સંબંધોનો સ્વભાવ છે તો એ છોડવાનું છે, સુખ સત્તાનો સ્વભાવ છે તો છોડવાનું છે, સુખ કપડાનો સ્વભાવ છે તો બાળી નાખવાના છે, વેચી મારવાના છે, કાઢી નાખવાના છે, ખાવાનો સ્વભાવ છે તો એ પચતું નથી. તો સુખ સ્વભાવ કોનો છે? મારે સુખ જોઈએ છે, પણ હોય ત્યાંથી મેળવું કે ના હોય ત્યાંથી મેળવું? તો છે ક્યાં? પેલા પ્રશ્ન એ છે, તમને જે ભાવે છે અમને ભાવતું નથી, અમને ભાવે તમને ભાવતું નથી. એટલે ખાવામાં સુખ આપવાનો સ્વભાવ નથી. જો સ્વભાવ હોય તો જે ખાય બધાને લાગવું જોઈએ, તેવું છે? તમને જે ડ્રેસ ગમે છે બીજાને નથી ગમતો, બીજાને ગમે છે તમને નથી ગમતો, માટે ડ્રેસમાં સ્વભાવ સુખ આપવાનો નથી. તમને એમ લાગે છે કે લક્ષ્મી વગર આપણે સુખી નથી, પણ સાધુ કે છે અમે લક્ષ્મીને અડવી નથી તો અમે સુખી છીએ, તો સાચું કોણ બેમાંથી? બોલતા નથી, સમજાય છે કે નહીં? કઈક તો સાચી વાત સમજવી પડશે ને. સુખ છે ક્યાં? મારે સુખ મેળવવું છે, મારે સુખ અનુભવવું છે, પણ પ્રશ્ન એ છે કે છે ક્યાં? જ્યાં હોય ત્યાં પ્રયત્ન કરવું તો મળે, કે જ્યાં ના હોય ને પ્રયત્ન કરવું તો મળશે? સમજાય છે કે નહીં? આપણે તો ના છે ત્યાં પ્રયત્ન કરીએ, પછી શું થાય? મેરા કહેને કા મતલબ યે હૈ કે હમ સબકો સુખ ચાહીએ, સબકો, ઇવન દો હ્યુમન નહીં એનિમલ કો ભી ક્યાં ચાહીએ, મગર પ્રશ્ન યે હૈ સુખ હૈ કહાં? આપ કહેતે ખેલને મેં સુખ હૈ, તો ખેલા ફિર ભી સુખ નહીં મિલા, ફિર થોડા બડા હુઆ તો બોલા પઢને મેં સુખ હૈ, ડિગ્રી પ્રાપ્ત કરને મેં સુખ હૈ, વો ભી પ્રાપ્ત કિયા બોલા ફિર ભી સુખી નહીં હૈ, હા કે ના? ફિર આગે ગયા પઢાઈ ખતમ કરી દી બોલા પૈસા કમાના મેં સુખ હૈ, તો પૈસા કમાયા ફિર બોલતા અભી તો સુખ તો નહીં મિલા, ફિર કહેતે શાદી કરને મેં સુખ હૈ, ફિર શાદી કિયા, ફિર 5 સાલ કે બાદ પૂછા આપ સુખી હો ગયે બોલા અભી સુખી નહીં હૈ, બોલા બચ્ચા પેદા કરો, વો ભી કિયા ફિર ભી સુખ નહીં મિલા, ઇનકો પઢાયા ઉનકી ભી શાદી કરવાયા ફિર ભી સુખ નહીં મિલા, હમને બંગલા મોટર ગાડી બનાયા સુખ નહીં મિલા, એર કન્ડિશન મેં ભી નીંદ નહીં આતી હૈ, બોલતે નહીં, પૈસે વાલા હૈ ફિર ભી ટેન્શન, ઇન્કમ ટેક્સ સેલ ટેક્સ કોઈ લે જાયેગા તો, મેરા પૈસા ડૂબ જાયેગા તો, સ્ટોક માર્કેટ ડાઉન હો જાયેગા તો, રિયલ એસ્ટેટ કમ હો જાયેગા તો ફિર ક્યાં કરૂંગે, એ ટેન્શન. તો આખી પ્રશ્ન મેરા યે હૈ કે સુખ હૈ કહાં? ये तो सब टेंशन की बात है, आप समझे? जो आदमी पढ़ा लिखा है वो भी दुखी है, और अनपढ़ भी, जो शादी नहीं किया वो भी दुखी है, किया वो भी, जिसको बच्चा है वो भी दुखी है, और नहीं है वो भी. तो प्रश्न ये है कि आखिर सुख है कहाँ? हम जिसमें सुख मानते वो तो भ्रांति है, हम जिसमें सुख मानते वो तो सब कुछ चीजें भगवान ने त्याग कर दिया. अगर सुख होता तो वो त्यागते क्यों? नहीं समझ में आया? अगर भगवान को भी सच्चा सुख चाहता था, ठीक है,
तो उन्होंने पूरे संसार को छोड़ दिया, अगर इसमें सुख होता तो छोड़ता क्यों? बोलते नहीं। तो भगवान ने सब कुछ छोड़ दिया, वो सुख के लिए कि दुख के लिए? और उन्होंने छोड़ दिया, उसमें हम सुख मानते हैं? बोलते नहीं। कहने का मतलब उन्होंने सुख प्राप्त करने के लिए सब कुछ छोड़ दिया और हम इसमें सुख मानते हैं, भगवान को भी मानते हैं, और भगवान ने छोड़ दिया उसमें सुख भी मानते हैं। दोनों में से एक तो गलत है, या तो भगवान गलत है या तो हम गलत है। दोनों में से एक तो गलत है ना। भगवान ने सुख नहीं था इसलिए सब कुछ छोड़ दिया सच्चे सुख की प्राप्ति के लिए, तो हम भगवान को भी मानते हैं और जो छोड़ दिया उसमें सुख भी मानते हैं। तो दोनों करेक्ट नहीं हो सकते है ना। दोनों करेक्ट हो सकते हैं, या तो भगवान सही है या तो हम सही है। हम तो भगवान को भी मानते हैं और भगवान ने कहा इसमें दुख नहीं है, इसको भी हम सुख मानते हैं, दोनों को सही मानते हैं। तो दोनों ही सही हो सकता है? नहीं हो सकता है। इसी का नाम है भ्रांति। क्या है? भ्रांति। और ये दुनिया भ्रांति से चलती रहती है, जन्म मरण के चक्कर में। नहीं चलाना है फिर भी चलती रहेगी, क्योंकि अज्ञान है। ये दुनिया का वास्तविक सत्य, सनातन सत्य, यूनिवर्सल ट्रूथ जहां तक जाना नहीं है वहां तक तो अज्ञान है ही। और अज्ञान है तो राग द्वेष भी है, अज्ञान है तो क्रोध मान माया लोभ भी है, और राग द्वेष अज्ञान है तो कर्म है, कर्म बंद भी है और जन्म मरण भी है। तो जन्म मरण के चक्कर में से छूटने के लिए अज्ञान को निकालना पड़ेगा, क्योंकि सुख आत्मा का स्वभाव है। किसका स्वभाव है? और आत्मा के अलावा शरीर के साथ जुड़े हुए और पांच इंद्रियों से जो दुनिया अनुभव में आती है उसमें कोई भी अवस्था में सुख देने का स्वभाव है ही नहीं, और हमको इसमें से सुख मिलेगा? और कहीं अवतारों से हम असफल या तो निष्फल हो रहे हैं, आप समझे ना, कहीं अवतारों से। तो सच्ची बात तो समझनी पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी, अगर सही रास्ते पर आगे जाना है तो। गलत रास्ते पर जाके आप सच्चा सुख कैसे अनुभव कर सकते हैं? तो मेरा कहने का मतलब यह है कि आखिर सुख तो आत्मा का स्वभाव है, हम शांत है शरीर का स्वभाव है, संबंधों का स्वभाव है, संपत्ति का स्वभाव है, साधन का स्वभाव है, वो चेयर ले लो। हाँ बस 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 बस। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि हम जो मानते हैं कि शरीर में सुख है, संबंधों में सुख है, सत्ता में सुख है, साधन में सुख है, संपत्ति में सुख है, ये पांच इंद्रियों के आधार से दुनिया दिखती है इसमें सुख है, ऐसा हम मानते हैं। मगर ये सब कुछ होते हुए भी आत्मा नहीं है तो सुख आत्मा में या उसमें है? चूज एनी वन। अगर उसमें सुख है तो आत्मा की जरूरत नहीं है, अगर आत्मा में सुख है तो इसकी जरूरत नहीं है। दोनों में से एक तो होना चाहिए ना। अगर बाहर सुख है तो फिर आत्मा की जरूरत नहीं है। समझ में आया? तो वास्तविकता तो समझना पड़ेगा ना। सुख आत्मा का स्वभाव है। क्या है? मगर क्योंकि अज्ञानता है, अज्ञानता का दूसरा नाम है जैन परिभाषा में इसको मिथ्या ज्ञान और मिथ्या दर्शन बताया, इसका एक नाम है अज्ञानता।
तो मिथ्या ज्ञान और मिथ्या दर्शन से हमने बाहर सुख माना, मिला भी चला भी गया, मगर ये सुख भ्रांति वाला था तो राग द्वेष छोड़ के गया। जब आया तो राग और गया तो ये तो सच्चा सुख नहीं है, ये तो राग द्वेष वाला सुख हो गया। सच्चा सुख में राग द्वेष वो वितरागी सुख है। जो पूर्ण पुरुषों ने, वितराग पुरुषों ने, तीर्थंकर भगवंतों ने, केवली भगवंतों ने, आध्यात्मिक पुरुषों ने जो अनुभव किया है वो सुख के अंदर राग द्वेष नहीं होते हैं। और जो राग द्वेष वाला सुख है वो सच्चा सुख नहीं है, वो बंधन वाला और मान्यता वाला सुख है, बंधन वाला। समझ में आया? आज जो आपको चीज पसंद है इसमें आपको सुख लगेगा, कल वही चीज पसंद नहीं होगी तो प्रश्न चीज का है या बिलीफ का है? तो सुख बिलीफ में या चीज में है? और मानते हैं चीज है ना, भ्रांति है कि नहीं? तो सुख आत्मा का स्वभाव है, मगर पांच इंद्रियों के माध्यम से और बुद्धि के माध्यम से सुख की बिलीफ कहाँ है? बाहर है। और इसलिए कई अवतारों से सुख की अनुभूति के लिए घूम रहे हैं फिर भी मिलता है नहीं, क्योंकि है ही नहीं। तब ज्ञानी भगवान फरमाते हैं सुख बाहर नहीं अंदर है। इसके लिए क्या करना है? चेंज योर विजन। क्या करना है? ये मन वचन काया को बदलना है, दृष्टि को बदलना है। जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि को बदलना, दृष्टि को बदलना है। दृष्टि को बदलने का मतलब क्या है? जैसे भगवान श्री राम को कैकेयी के निमित्त से वनवास जाना पड़ा, मगर राम ने, श्री राम ने कैकेयी को कभी दोषी तो देखा, ये उनकी दृष्टि थी। और हम जब भी रामायण सुनेंगे तो कैकेयी को, ये हमारी दृष्टि है। तो डिफरेंस कहाँ है? एक्शन में या विजन में है? तो करेक्शन कहाँ करना है? एक्शन में कर सकते हैं। तो मैं दृष्टि शब्द का प्रयोग करूंगा तब ये बात आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी कि इसमें मन वचन काया बीच में आता है। ये दृष्टि का मतलब होता है विजन, आप समझे ना? तो कहने का मतलब है जहां तक हमारी दृष्टि में शरीर मैं हूं वहां तक अज्ञानता है। दूसरा अज्ञान, शरीर को चलाने वाला मैं हूं, वो दूसरा अज्ञान है। और तीसरा अज्ञान, शरीर से जो भुगतान होती है वो मैं करता हूं, ये तीसरा अज्ञान है। तीन प्रकार का अज्ञान हमारे अंदर दृष्टि में पक्का हो गया है। पहला अज्ञान, मैं शरीर हूं। दूसरा अज्ञान, मैं शरीर को चलाने वाला हूं। और तीसरा अज्ञान, ये जो शरीर है वो भुगतान करता है वो कौन करता है? ये तीनों प्रकार के अज्ञान से ही राग द्वेष और क्रोध मान मायलोभ होते हैं, जिससे कर्म बंद होते हैं और कर्म बंद से जन्म मरण भी होते हैं। पहले तो ये समझाऊं मैं आपको कि ये शरीर मैं नहीं हूं, इसका मैं आपको विजन दू। पहले क्या दू? नॉलेज नहीं, विजन। और वो विजन साइंटिफिक होना चाहिए कि दुनिया के साइंटिस्ट भी एक्सेप्ट करें, धार्मिक व्यक्ति नहीं, साइंटिस्ट एक्सेप्ट करें। ऐसा सनातन सत्य हमको चाहिए, लौकिक सत्य, सांप्रदायिक सत्य नहीं चाहिए, धार्मिक सत्य सनातन चाहिए, जो सबके लिए। वो नहीं माने तो भी वही है, क्योंकि यूनिवर्सल ट्रूथ का लॉ है वो किसी के मान्यता के ऊपर चलता है। अगर कोई मुसलमान कहेंगे कि मैं पुनर्जन्म को नहीं मानता हूं तो नहीं होगा, कुदरत का कानून। अगर क्रिश्चियन कहेंगे मैं कर्म के सिद्धांत को नहीं मानूंगा तो कर्म नहीं लगेगा, कुदरत का कानून आपके मान्यता के मुताबिक काम नहीं करता है। आप मानो न मानो वो आपकी अज्ञानता है,
वो तो अपने आप सबके लिए काम इक्वल ही करेगा। नहीं मानोगे वो तो आपकी अज्ञानता है, आप समझे ना। नहीं मानोगे तो भी राग द्वेष होंगे, और राग द्वेष का कुदरत फल भी देंगे, चाहे राम हो चाहे कृष्ण हो चाहे महावीर हो, सबको अपने कर्मों की भुगतान करनी पड़ती है। उसमें कोई ऑप्शन, आपकी पोस्ट कोई भी क्यों ना हो, मगर आपने कर्म का बंध किया है तो भुगतान करना ही पड़ेगा। तो पहले हम इसको ये समझाने की कोशिश करते हैं कि ये मशीन है। क्या है ये समझाता हूं मैं, एक्सप्लेन करता हूं। मेरी एक भी बात ब्लाइंडली एक्सेप्ट मत करो, क्योंकि मैं स्पिरिचुअल साइंटिस्ट हूं और मेरी हर बातें कुदरती कानून के ऊपर आधार है, धार्मिक सत्य के ऊपर आधारित नहीं है, यूनिवर्सल ट्रूथ के ऊपर आधारित है। क्या है? और इसीलिए कोई भी बात समझ में नहीं आती है तो आप मेरे को मेरी बात खत्म होने के बाद प्रश्न कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको समझा दूं कि ये मशीन है और वो मशीन नेचर मेड है। क्या है? मैन मेड नहीं है। माता सिर्फ जन्म देती है। क्या बताया? माता जन्म देती है, माता शरीर बनाती नहीं है, उनकी चॉइस भी नहीं है, वो सिर्फ नैमित्तिक रूप से जन्म देती है कर्मों के वश। क्या बताया? वो खुद मैन्युफैक्चरर नहीं है, अपनी मर्जी से लड़का लड़की पैदा नहीं कर सकते, कर्म के वश होता है। क्या होता है? तो निमित है। तो सबसे पहले ये जो शरीर है, इनका जो डिजाइन है, ये हार्डवेयर दिखता है ना, हार्डवेयर, बॉडी का हार्डवेयर, ये डिजाइन, ये सब ऑर्गन्स हैं, ठीक है, सेंसेस। तो ये सब का इक्वल है या अलग अलग है? ये जो डिजाइन है वो एक है या अलग अलग है? अगर अलग अलग होगी तो सबके लिए डॉक्टर भी अलग अलग चाहिए, तो एक एक अलग अलग है। यहाँ का हिंदुस्तान का डॉक्टर अमेरिका में भी चलेगा और अमेरिका का यहाँ भी चलेगा, डॉक्टर चलेगा कि नहीं? क्योंकि सिस्टम अगर अलग अलग होती तो, आप समझो। तो ये बॉडी की जो डिजाइन है, इंटरनल प्रोसेस, वो एक है। तो एक का मतलब क्या है? वो कुदरत ने बनाया, इंसान ने बनाया? अगर इंसान ने बनाया होता तो एक हो सकती है, पूरे वर्ल्ड में जाओ मगर सिस्टम एक ही रहेगी। तो एक है क्योंकि ये नेचर मेड है। क्या है? मैन मेड। तो ये बॉडी, बॉडी की जो डिजाइन है वो पहले कुदरत ने बनाई, नेचर। फिर कुदरत क्या है मैं आपको लास्ट में एक्सप्लेन करता हूं। ये डिजाइन कुदरत ने बनाई, इसके बाद सॉफ्टवेयर तो बन गया, अभी ये हार्डवेयर। सॉफ्टवेयर का मतलब होता है प्लान, हार्डवेयर का मतलब होता है कंस्ट्रक्शन। नाउ यू अंडरस्टैंड द डिफरेंस बिटवीन द मैप एंड फिजिकल, बोथ आर द डिफरेंट थिंग। तो ये मैप की मैंने बात किया, मैप किसने बनाया? कुदरत ने। अभी हार्डवेयर के बाद सॉफ्टवेयर के बाद हार्डवेयर किसने बनाया? जो फिजिकल फॉर्म, ये शरीर पंच महाभूतों से बना हुआ है, सुना है कि नहीं? पृथ्वी, पानी, वायु, अग्नि और ये पंच महाभूत किसका है? गवर्नमेंट बनाती है किसका है? तो सॉफ्टवेयर भी कुदरत का, ये हार्डवेयर भी कुदरत का। अभी ये हार्डवेयर तो बना दिया, इनको 100 साल तक जिंदा रखना है बनाने के बाद। तो जिंदा रखने के लिए हवा, पानी, खुराक चाहिए कि नहीं? वो भी कौन देगा? बोलते नहीं है। हवा का मैन्युफैक्चरिंग होता है, पानी का होता है, खुराक का होता है, वनस्पति ग्रेन्स होता है उसका मैन्युफैक्चरिंग होता है, ये कुदरत बनाती है, कुदरत बनाती है। तो ये बॉडी को डिजाइन कुदरत की, हार्डवेयर कुदरत का, और 100 साल तक जिंदा रखने के लिए हवा, पानी, खुराक भी कौन सप्लाई करेगा?
अभी 100 साल तक इसको जिंदा रखने के लिए हवा पानी खुराक तो दे दिया, मगर ये शरीर दिया है किसके लिए दिया? 100 साल तक इसको जीवित क्यों रखना है? क्योंकि कर्मों के भुगतान का साधन है। तो भी कर्मों की भुगतान के संजोग कौन देंगे? हम पैदा होते ही माता पिता मिल जाते हैं विदाउट सिलेक्शन, यस और नो? क्या चॉइस है? जब पैदा होते ही भाई बहन मिल जाते हैं विदाउट चॉइस, सिलेक्शन है? पैदा होते ही घर मिल जाता है, सिलेक्शन है? पैदा होते ही धर्म मिलता है, सिलेक्शन है? तो फिर मिलता क्यों है? कर्मों का फल है। तो ये सब संजोग कौन देता है? न माँ बाप की चॉइस है, न हमारी चॉइस है, तो कौन देता है? कुदरत देता है। और लास्ट में श्वास बंद कौन करता है? तो पैदा होते संजोग मिलते वो भी कुदरत का डिजाइन, कुदरत की हार्डवेयर, कुदरत का जिंदा रखने का हवा पानी खुराक, कुदरत का कर्मों के भुगतान के संजोग, कुदरत के, और लास्ट में श्वास बंद भी करेंगे तो उसमें हमारी फ्रीडम कहाँ है वो बताइए। यूज योर ब्रेन एंड रिप्लाई मी, आपके मन का बुद्धि का उपयोग करके मेरे को रिप्लाई करो कि इसमें जन्म से मौत तक मन वचन काया में हमारे पास फ्रीडम कहाँ है वो बताओ विथ एग्जाम्पल। बोलिए क्या खाना है वो तो मैं डिसाइड करता हूँ, हाथ हिलाना है तो मैं तो डिसाइड करता हूँ। जंगल में जाके भी क्यों? राम भी नहीं कर सकते थे, महावीर भी नहीं कर सकते थे, पांडव भी जंगल में गए नहीं कर सकते थे, पुनः आप कर सकते हैं? कैसे कर सकते बिना समझो? आपको पानी पीना है, रण में चले गए क्या करोगे? ये भी आपका कर्म है ना, तो क्या करोगे? इट इज वेरी इजी टू ड्रिंक वाटर। हमारा पूरा जीवन संजोग के अधीन है कि फ्रीडम हमारे पास है। आप जेल में चले, आप अब जो पति है पिछड़ा खून कर दिया जेल में गए, फिर क्या करोगे? पैसा आपके पास है, ये आपको पानी पीना है, नहीं देंगे क्या करोगे? बोला मैं पी सकता हूँ, आपके पास अबज रुपया है, 1 रुपया यूज नहीं कर सकते, आपके नाम का है, नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? कर्म समझ में आया? तो वो आपको मालूम है ना, ये दिमाग का अभी कंट्रोल हमारे पास नहीं है। मैंने मन वचन कह तीनों की बात कहा, मैंने सिर्फ स्पीच और एक्शन नहीं कहा। ऑल द 3 पार्ट्स ऑफ अवर लाइफ, माइंड स्पीच एंड एक्शन आर प्री डिसाइडेड ऑफ एनी लिविंग बीइंग क्रिएचर ऑफ यूनिवर्स, आइदर दे आर रामा कृष्णा और महावीरा। आई एम टॉकिंग अबाउट द ह्यूमन, नो पर्टिकुलर एंड नो एक्सक्यूज एंड नो एनी स्पेशलिटी फॉर एनी पर्सन। द लॉ ऑफ नेचर इज एप्लीकेबल टू एनी लिविंग बीइंग क्रिएचर, आइदर दे बिलीव इट और नॉट। कुदरत का कानून सबके लिए एक है, आप मानो या न मानो। आपके मानने से कुदरत का कानून चेंज नहीं होगा। तो यह धार्मिक बात, संप्रदाय की बात, कोई व्यक्ति विशेष बात, जो बात होगी वो सनातन सत्य के बेस पर और कुदरत के कानून के बेस पर होगी। हमारी व्यक्तिगत मान्यता क्या है इसका इम्पोर्टेंट यहाँ नहीं है, आपकी धार्मिक मान्यता क्या है इसका भी इम्पोर्टेंट नहीं है। यूनिवर्सल ट्रूथ होना चाहिए, बाकी व्यू पॉइंट तो सबका अलग अलग है। एक राम को माने, कृष्ण को, महावीर को, शिव को, स्वामीनारायण को, कोई क्राइस्ट को माने, कोई पैगंबर को माने, सबकी अपने अपने व्यू पॉइंट है। मैं व्यू पॉइंट की बात करने के लिए नहीं आया, यूनिवर्सल ट्रूथ होना चाहिए। और वही तो अज्ञानता है, इसी से तो राग द्वेष बनते हैं। अगर आप महावीर को मानेंगे कृष्ण के मंदिर में नहीं जाएंगे, पाप लगेगा ऐसा मानते हैं। अगर आप वैष्णव है तो ब्राह्मण के मंदिर में नहीं जा सकते, पाप लगता है, वो जाएगा तो पुण्य, आपको पाप लगेगा। तो क्या कुदरत के कानून सबके लिए अलग अलग होता है? थिंक अबाउट, यही तो अज्ञानता है, और यही अज्ञानता से हम इस दुनिया में घूम रहे हैं। और अज्ञानता निकालने के लिए यूनिवर्सल ट्रूथ जानना जरूरी है। सांप्रदायिक ट्रूथ से अज्ञान जाएगा, मगर अज्ञान क्या होगा? पक्का होगा, कुछ भी नहीं कर सकते हैं। महावीर को भी दीक्षा लेनी थी, मना कर दिया बड़े भाई भाभी ने,
रुकना पड़ा। यस और नो, तीर्थंकर समर्थ मगर फ्रीडम, कर्म सत्ता के आगे किसी ने चल दिए, क्योंकि यह शरीर का कंट्रोलर कौन है, जो मैंने पहले एक्सप्लेन कर दिया। यस और नो, इसका क्रिएटर कौन है, ऑपरेटर एंड डिस्ट्रॉयर। तो हमारे पास पावर क्या है, फिर आप मन की बात करो, स्पीच की करो, एक्शन की करो, तीनों में से कोई पावर नहीं है। अगर आपके पास पावर है तो आपके मन की स्पीच ऑफ कर सकते हैं आप। इफ यू हैव अ फ्रीडम टू यूज योर माइंड, क्या स्विच है बंद कर सकते हैं आपके मन को? फिर कहोगे नहीं, मेरे पास तो फ्रीडम है, मैं जो चाहू सोच सकता हूँ, तो बंद कर दो ना इसको। मेरे को रात को सोना है, 10 बजे थक गया हूँ, विचार क्यों? अगर आप कंट्रोल है तो बंद कर दो ना, आपको तो नहीं करना है ना, आपको सो जाना है ना, तो विचार चालू क्यों होते हैं? मगर आप इसे कंट्रोलर, माइंड स्पीच एंड एक्शन ऑल द थ्री पार्ट्स ऑफ अवर बॉडी इज प्री डिसाइडेड ऑफ एनी लिविंग बीइंग क्रिएचर ऑफ यूनिवर्स। कोई माने या ना माने, कुदरत का कानून व्यक्तिगत मान्यताओं के ऊपर काम करता नहीं है। नहीं मानना वो तो अज्ञानता सबके पास है ही, दुनिया में 99% लोग अज्ञान है, इसीलिए सब महावीर नहीं बन सकते। बन सकते हैं क्योंकि मेजोरिटी किसकी है, अज्ञान में होती है, और अज्ञानों का माहौल के अंदर कोई विज्ञान की बात करेंगे तो एकदम से डाइजेस्ट नहीं होगा। मैं मानता हूं, आप समझे, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है कि दुनिया के कितने लोग ये विज्ञान सुनते हैं, समझते हैं, ये बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात ये है कि 99% अज्ञानियों के सामने विज्ञान को पेश करना वो साहस है। बाकी परंपरा की बात को कोई भी कर सकता है, चाहे राम की करो, कृष्ण की करो, महावीर की करो, किसी की भी करो, वो बात करना आसान है क्योंकि वो ट्रेडिशनल हो गई। क्या हो गई? जो अनट्रेडिशनल टॉक है मगर फिर भी यूनिवर्सल ट्रूथ है, वो बात करना एक साहस होता है। और इस साहस के पीछे एक ही मकसद है, दुनिया को सनातन सत्य की बात बताना, जो वितरागों ने बताई, जो मुक्त पुरुषों ने बताई, जो अनुभवी पुरुषों ने बताई, वो ही बात बताना है। इसलिए मैं सत्संग में खास बोल देता हूँ, मैं किसी को खुश करने के लिए नहीं आया हूँ, मैं इस दुनिया के सनातन सत्य को बताने के लिए आया हूँ। आप चाहे खुश हो या ना भी हो, ये मेरा विषय नहीं है। मेरा विषय जो सनातन सत्य है वो ही बताऊंगा, आप समझे ना, क्योंकि मेरा एक ही मकसद है, अज्ञानता से बाहर निकलना। कहीं अवतारों से हम भ्रांति में घूम रहे हैं और भ्रांति के साथ जीने की कोशिश करोगे तो कभी अपने जीवन में बिना टेंशन जीना संभव ही नहीं है। अगर अज्ञान निकल गया तो बिना टेंशन आप जी सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि कर्मों के भुगतान परिवर्तन हो जाएगी, वो तो वही की वही रहेगी, मगर अज्ञान नहीं है तो शरीर में हूँ, शरीर को चलाने वाला मैं हूँ, शरीर की भुगतान मेरी भुगतान है वो रहेगा, और इसलिए टेंशन भी नहीं रहेगा। यस और नो? तो अज्ञानता मिटाना दैट इज इम्पोर्टेंट, और अज्ञानता विज्ञान यूनिवर्सल ट्रूथ से मिटेंगी, धार्मिक सत्य से सामाजिक तथ्य से अज्ञानता नहीं मिटेंगी। अब सबको समझ में आता है? समझ में आता है? और फिर बाद में मैं बीच बीच में प्रश्न करने का मौका भी दूंगा। तो मेरा कहने का मतलब है, मेरा जीवन का एक ही मकसद है। मैंने कई बार सत्संगों में कहा है, मैं पत्थर के मंदिरों को बनाने के लिए नहीं आया, मगर जिंदे मंदिरों के अंदर परमात्मा है उसको प्रकट करने के लिए आया। नहीं समझना है, जो अंदर है इसको क्या करना है, अनकवर। मैं देने के लिए नहीं आया हूँ, अनकवर करने के लिए आया, और वो अनकवर करने की दृष्टि देने के लिए आया।
मेरा काम ये नहीं है कि मंदिरों बनाए, मंदिर में तो हम बनाते हैं, मूर्ति भी हम बना के लाते हैं, प्रतिष्ठा भी हम करते हैं, भगवान भी हम ही मानते हैं, आरती भी हम करते हैं, जो नहीं मानते वो नहीं आते हैं, नहीं करते हैं, तो ये तो हमारी बात है। मगर अंदर जो आत्मा बैठा है वो हम खुद हैं, इसमें मानने ना मानने का सवाल नहीं है। अगर ये नहीं है तो हमारा अस्तित्व भी तो जो अंदर परमात्मा बैठा है, जिसका जिसके पास इनफाइनाइट पावर है, क्या है, अनंत शक्ति है, अनंत ज्ञान है, अनंत दर्शन है, अनंत सुख है, ये इनका क्वालिटी है, परमानेंट क्वालिटी है, क्या है, इसका अनुभव करने के लिए विज्ञान है, कुछ बाहर से पाने के लिए नहीं है, जो है इसको ही रियलाइज करना है, मगर नहीं होता है बिकॉज ऑफ द कर्टेन ऑफ इग्नोरेंस, अज्ञान के जो पर्दे लगे हैं, इससे जो है इसका अनुभव नहीं होता है, और जो नहीं है इसका अनुभव होता है, हालांकि वो है ही नहीं, मगर भ्रांति से लगता है। भ्रांति से क्या लगता है, जब शरीर हमारा नहीं है तो इस दुनिया में और क्या कुछ हमारा हो सकता है, बताइए, ये शरीर ही हमारा नहीं है, ये पंचभूतों भी कुदरत का है, ये श्वास भी कुदरत का है, पानी भी कुदरत का है, वनस्पति भी कुदरत की है, संजोग भी कुदरत का है, तो हमारा क्या है, अगर नहीं है तो कोई भी चीज मेरे को मिले या चली जाए राग द्वेष करने की आवश्यकता है, मगर ये नहीं समझते तो क्या होगा, और फिर क्या बनेगा, कर्म, फिर जन्म मरण का चक्कर, फिर कहता है मेरे को आत्मा का अनुभव नहीं होगा, कैसे होगा जब आपका फोकस कहाँ है, बाहर है, और आत्मा कहाँ है, हाउ यू कैन रियलाइज द सोल बिकॉज योर फोकस इज आउटसाइड, तो आपको दृष्टि तो बदलने ही पड़ेगी। अगर परमात्मा जो खुद आप है इसका अनुभव करना है, अगर परमात्मा के अंदर शक्ति पड़ी है जो अनंत इनफाइनाइट, इसका अनुभव करना है तो दृष्टि बदलनी पड़ेगी। बिना बिना दृष्टि खुद की अनुभूति खुद को भी होती नहीं। समझ में आया, अपने शरीर को भी देखने के लिए मिरर की जरूरत है कि नहीं, नहीं तो हम ऐसे अपने ही परमात्मा जो हम खुद परमात्मा है इसको अनुभव करने के लिए दृष्टि की जरूरत है। परमात्मा तो है मगर दृष्टि, और आत्मा आत्मा तो हमने शास्त्रों में बहुत पढ़ा है, बहुत सुना है, मगर कभी इसकी वैल्यू समझ में, क्योंकि जहां तक इसकी वैल्यू समझ में आएगी इसकी वैल्यू समझ में नहीं, जहां तक पांच इंद्रियों से दुनिया की वैल्यू समझ में आएगी, सत्ता संपत्ति संबंध और साधनों की वैल्यू समझ में आएगी, वहां तक इसकी वैल्यू समझ में नहीं आएगी। यू हैव टू चेंज योर विजन, इसमें आपको ग्रहण करना है, त्याग करना है, वो मेरा सब्जेक्ट, चेंज योर विजन, मेरी हर बात दृष्टि के ऊपर आधारित है, एक्शन के ऊपर, स्पीच के ऊपर, थॉट के ऊपर आधारित नहीं है, तो मेरी कोई भी बात को फिजिकल एक्शन के साथ मत जोड़ना। मैं कहूंगा कि मंदिर से मुक्ति नहीं है, मतलब मंदिर में जाना बंद करना, ये मेरा सब्जेक्ट, मेरा कहने का मतलब ये है कि मंदिर जाने वाला ये है, ये उसका उदय कर्म है, इससे मेरे को कोई कंसर्न, दैट इज माई सब्जेक्ट टू टॉक विथ यू, इसको मंदिर में जाना है नहीं जाना है ये उनका सब्जेक्ट है, मगर ये मैं, तो ये मेरा सब्जेक्ट, दैट इज, तो फिनिश हो गया फिर, यू अंडरस्टैंड मी, मेरे को आत्मा के अनुभव के लिए, स्वरूप के अनुभव के लिए मंदिर की जरूरत, इनका धर्म है वो जाएगा नहीं जाएगा ये मेरा सब्जेक्ट, और मेरा सब्जेक्ट नहीं है तो मेरे को टेंशन लेने की जरूरत भी नहीं समझ में आया कि नहीं। तो जन्म से मौत तक मन वचन काया से जो कुछ भी होता है कोई भी व्यक्ति के माध्यम से वो 100% कर्म फल है, इसमें कर्म का अंश नहीं है,
कर्म इज अ एग्जाम ने कर्म फल इज अ रिजल्ट। रिजल्ट में एग्जाम नहीं है और एग्जाम में दोनों का पार्ट क्या है। तो जन्म से मौत तक मन वचन काया से जो कुछ भी होता है वो 100% कर्म फल है, इसमें कर्म का अंश नहीं है। और आज तक हमने ये परिभाषा जाना ही नहीं, यही कर्म फल करते हैं और यही कर्म करते हैं, यही सुना है ना हमने। इसको कहते हैं कंफ्यूजन वाला ज्ञान, कहता भी दीवाना और सुनता भी दीवाना। दुनिया चलती है चलाने वाला चाहिए, क्योंकि किसी के पास जब सच्चा ज्ञान ही नहीं होगा तो जो कहेंगे वही मान के चलते रहेंगे। बिकॉज हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है तो क्या करेंगे, जो कहेंगे वही सुनेंगे ना। साधु तो संत या सन्यासी जो भी कहेंगे या तो शास्त्रों में जो लिखा है वही बात हम मानेंगे ना। हमारे को कंफ्यूजन है या नहीं है, मगर और कोई ऑप्शन तो मैं आपको सच्चाई बताने के लिए आया हूं कि ये सब बात कंफ्यूजन वाली है, उसके ऊपर कोई यूनिवर्सल ट्रूथ बात नहीं है। व्यू पॉइंट हो सकता है, क्या हो सकता है, दैट्स इट। और व्यू पॉइंट से परमानेंट सॉल्यूशन नहीं हो सकता है। तो पहले कर्म फल यानी रिजल्ट, जन्म से मौत तक मन वचन काया से जो कुछ भी होता है कोई भी व्यक्ति के माध्यम से, चाहे राम कहो कृष्ण कहो महावीर कहो या आप आम आदमी कहो, सभी का जीवन एक ही कानून से चलता है, वो सब रिजल्ट है। इसमें पुरुषार्थ का अंश नहीं है 100%। और रिजल्ट का रिजल्ट नहीं आता है, क्या बताया, एग्जाम का रिजल्ट आएगा, रिजल्ट का रिजल्ट नहीं। तो फिर एग्जाम किसको कहेंगे, एक्सप्लेन एज पर योर अंडरस्टैंडिंग। एग्जाम किसको कहेंगे बोलिए, गिव मी अ डेफिनेशन इन 1, 2 and 3 सेंटेंस, नो थियरी नो एसे, ओके। आई वॉन्ट टू नीड डेफिनेशन, नो डिस्क्रिप्शन। मेरे को परिभाषा चाहिए, व्याख्या चाहिए, मेरे को डिस्क्रिप्शन नहीं चाहिए। जैसे मैंने कर्म फल की परिभाषा बताया कि जन्म से मौत तक मन वचन काया से जो कुछ भी होता है वो 100% कर्म फल है। दिस इज टू बी कॉल्ड ए डेफिनेशन, एंड ये डेफिनेशन फॉर ऑल। इसमें आपका धर्म क्या है, संप्रदाय क्या है, गुरु क्या है, भगवान क्या है, क्रिया क्या है, वो सब्जेक्ट नहीं है। सबके लिए क्या है, एक है। तो फिर कर्म नए कैसे बनते हैं, इनकी पहले डेफिनेशन दे दो, बाद में एग्जांपल अगर आप किसी को मालूम है तो। अब जो हो गया वो तो कर्म का फल है, ओके। उसको कैसे रिएक्ट कर रहे हैं वो शायद नया करना। एग्जांपल कुछ हुआ अपने साथ, एक हादसा हुआ, किसी ने गाली दिया, वो कर्म का फल हो गया, ओके। तो मैं उसको कैसे रिएक्ट कर रहा हूँ, उसे कर्म, तो आपने गाली दिया वो कर्म फल नहीं है, आप उसको रिएक्शन के रूप में गाली देते हैं वो कर्म फल नहीं। उसमें अपने आप को कैसा चेंज करता हूँ, कैसा नहीं, उन्होंने गाली दिया वो कर्म फल, आप इनको गाली देंगे वो कर्म फल नहीं। सिंपल बताता हूँ आपको कि एक व्यक्ति ने आपको गाली दिया वो कर्म फल है, आपने उसको गाली दिया तो कर्म फल नहीं, गाली दिया या नहीं दिया, दिया वो भी कर्म फल, नहीं दिया वो कर्म फल। तो कौन से रिएक्शन की बात करते हो, बात तो समझनी पड़ेगी ना। उन्होंने किया वो उदय कर्म, आपने किया वो उदय कर्म नहीं, डेफिनेशन के लिए अलग अलग होती है कि एक ही होती है। पूरा ही ऑटोमेटिक है, हाँ तो वही तो बात है। फिर मैंने, मेरा प्रश्न ये है, ये तो ऑटोमेटिक है, वो मैंने पहले बता दिया, तो मेरा प्रश्न है तो फिर नया कर्म चार्ज कैसे होता है, एग्जाम नहीं कैसे देते, ये मेरा प्रश्न है। तो आपको एग्जाम के लिए बताना है, रिजल्ट के लिए तो मैंने बोल दिया। तो नए कर्म कैसे बनेंगे,
में नए कर्म कैसे बनेंगे? कर्म बनने तो बोलेंगे तो बन रहे, उसको जवाब देंगे तो उसको दस्तखत नहीं किए ना कि यार भाई तुम इसको बोल रहा है, तो बोल रहा। तो आप बोलेंगे तो नए कर्म बनेंगे, और राम ने लाखों लोग हिंसा किया तो मोक्ष में गए, और हम बोलेंगे तो कर्म बनेंगे। कुछ तो डेफिनेशन होनी चाहिए ना कि रैंडम, कुछ तो सच्चाई होनी चाहिए ना। रैंडम कहां तक सुनते रहोगे, समझते रहोगे, फॉलो करते रहोगे और अज्ञान के चक्कर में घूमते रहोगे। मेरा प्रश्न, नया कर्म कैसे बनेगा जिससे आपको नया बर्थ मिलेगा, दैट इज माय क्वेश्चन। ये बर्थ कैसे चलता है वो मेरा क्वेश्चन नहीं है। जैसा व्यवहार करेंगे वैसा अपने कर्म बन जाएंगे। तो व्यवहार करेंगे वो उदय कर्म के पुरुषार्थ है, उदय कर्म का भी उदय कर्म आएगा। देखो बोलिए, यू आर इंटेलिजेंट टू, मतलब आप पढ़े लिखे समझदार है, और मेरी भाषा बिल्कुल सिंपल है। मेरी बात समझ में नहीं आता ऐसा तो नहीं है ना। तो मैं सिंपल क्वेश्चन करता हूँ, कोई टिपिकल क्वेश्चन नहीं करता हूँ कि जिनके लिए शास्त्रों का ज्ञान जरूरी है, ये मेरा सब्जेक्ट ही नहीं है। मैंने पहले भी कहा शास्त्र ज्ञान मेरा सब्जेक्ट नहीं है, पहले बता दिया कि नहीं, और मेरी भाषा में भी वो नहीं आएगा। और मेरी हर बात आपके लाइफ के साथ प्रैक्टिकल जुड़ी हुई है, वो ही मैं बात करूंगा, आउट ऑफ सब्जेक्ट बात नहीं करूंगा। ठीक है जी। तो इसीलिए कोई कहता है कि मैंने पढ़ा नहीं है, सुना नहीं है, ये सब्जेक्ट हमारा नहीं है, ये हमारी प्रैक्टिकल लाइफ के साथ जुड़ा है, यहाँ पढ़ने का और सुनने की बात नहीं है। माय टोटल टॉपिक इज कनेक्टेड विथ योर प्रैक्टिकल लाइफ, नॉट थियरी। ऐसा पूछा था कि उसने मेरे को गाली दी, मेरा गाली देने का मन किया कि वापस गाली देना है, लेकिन अपने आपको रोक के उस समय की जान दे छोड़ दिया, तो क्या वो कर्म हो गया नया कर्म? छोड़ दिया नहीं, मैंने कहा ना कि आपने गाली सामने दिया वो भी कर्म फल है, नहीं दिया वो भी कर्म फल है। दिल था कि दो लेकिन नहीं दिया उस समय, उदय कर्म मत समझो। आपको लगा आप गरीब को देख के दौड़ देना है, रुलाए नहीं, नहीं नहीं देना है, तो इसमें मतलब क्या रहा? जो हुआ वही उदय कर्म है, दिया वो भी उदय कर्म, नहीं दिया वो भी, दिया वो भी एक विचार थे, वो देने के बाद नहीं देने का विचार आया तो फिर नहीं दिया, तो वो भी क्या है? उदय कर्म है। तो इसे नया कर्म नहीं बनता है। क्रिया के साथ जैसा तो भाव होगा बस, एक मिनट भैया, सब ऑटोमेटिक है तो क्या बन रहा है? यू ऑल आर थिंकर एंड इंटेलिजेंट एंड एजुकेटेड राइट, सो यू हैव एन आंसर। अभी तक आपने जो सुना है पढ़ा है जिसका सार निकाला है, तो मेरा प्रश्न तो बिल्कुल सिंपल है। तो कोई नहीं, कोई भी कर्म नहीं किया वो एक कर्म है। तो फिर जन्म मरण कैसे होगा? फिर मेडिटेशन में बैठते हैं जो नहीं, फिर नेक्स्ट बर्थ कैसे होगा? हैं नेक्स्ट बर्थ कैसे होगा? आप पश्चाय रख रहे हैं, कुछ भाव रख रहे हैं, उसके वजह से होगा। तो ये रैंडम आंसर नहीं चाहिए हमको, स्पेसिफिक चाहिए, गोल गोल नहीं चाहिए। अभी तक तो गोल गोल सुना है, तभी तो ये दशा है। ऐसे छोटे प्रश्न का भी उत्तर हम नहीं दे सकते, तभी तो आपको मालूम है कि हमारे पास कैसा ज्ञान अभी तक जो सुना पढ़ा वो कैसा है, कि जो हम कर्म और कर्म फल की सिंपल डेफिनेशन में नहीं दे सकते, तो हमारा लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग क्या है, ये आपको समझ में आता है कि नहीं आता है? आपने कितना सुना है वो मेरा सब्जेक्ट नहीं है, कितनी किताब पढ़ी है, कितने प्रवचन सुने ये मेरा सब्जेक्ट नहीं है, मगर आप कर्म और कर्म फल की डेफिनेशन नहीं दे सकते, इतना आपके पास ज्ञान का लेवल है। यस और नो? यस। जो प्राइमरी लेवल है क्या है, उसका भी आपके पास ज्ञान नहीं है। तो कर्म कैसे बनते हैं? कर्म भाव से बनते हैं। कैसे बनते हैं? जैसा भाव वैसा, जिसका भाव बिगड़ा ऐसा भाव बिगड़ा, जिसकी क्रिया बिगड़ी ऐसा भाव बिगड़ा किसी के पास नहीं है। भावे भावना भावीये, भावे दीजे दान, भावे धर्म आराधिये, और भावे, तो भाव से कर्म होता है और मन वचन काया से कर्म फल है। लाइन ऑफ डिमार्केशन, डोंट क्रिएट अ कंफ्यूजन इन योर माइंड। मन वचन काया से जो कुछ भी होता है, विचार के रूप में, स्पीच के रूप में या एक्शन के रूप में, वो कर्म और भाव होता है, इससे नया। अभी आपको प्रश्न होगा
दिमाग में कि विचार और भाव में क्या फर्क है। तो मेरे साइंस पे सभी प्रश्नों का उत्तर है साइंटिफिक, क्योंकि ये साइंस मेरे विजन में खुला हो गया है। मैं किताबें पढ़ के आपको उत्तर, आपके मन में क्या प्रश्न आता है वो भी समझ में आ जाता है, इसका उत्तर क्या है वो भी मेरे पास विजन है। आप समझे कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन योर माइंड एंड भाव। तो मन मैकेनिकल है, क्या है, और भाव लाइव है। भाव इज योर टुडे इंटेंशन एंड द माइंड इज योर प्रीवियस बर्थ डिस्चार्ज। सो इट इज अ ऑटो मोड, आपको करना है या नहीं करना है वो आपका सब्जेक्ट, मगर इंटेंशन इज योर टुडे एंड प्रेजेंट सब्जेक्ट। मैं दान देकर भी भाव कर सकता हूँ कि दान नहीं देना चाहिए, और दान नहीं देता हूँ भाव कर सकता हूँ कि दान देना चाहिए। तो इट इज नॉट कनेक्टेड विथ योर एक्शन, बट इट इज कनेक्टेड विथ योर करंट ज्ञान एंड दर्शन। मैं अपने समाज को हेल्प नहीं कर सकता हूँ बिकॉज आई एम अ नोमन नहीं, मगर मैं भाव तो कर सकता हूँ। अगर मेरे पास पैसा है तो मैं समाज को दे सकता हूँ ये अच्छे काम के लिए। तो भाव अलग चीज है और एक्शन, एक्शन के लिए संजोग चाहिए, इसके लिए कर्म फल चाहिए जो मैं लाया नहीं हूँ, मगर भाव करने के लिए संजोग की जरूरत नहीं है। समझ में आया? तो दोनों बात क्या है, तो कोई भी संजोग में अगर भाव बिगाड़ेगा तो भाव भी, और क्रिया बिगड़ेगी तो भाव। और इसीलिए मैंने कहा राम भी लाखों लोगों की हिंसा करके वही अवतार में मोक्ष में गए। यह सुन लो, जैन रामायण सुनो, अर्जुन ने लाखों लोगों की हिंसा किया महाभारत में, वही अवतार मोक्ष में गए। जैन महाभारत, ये सब जैन की बात करता हूं मैं, और उनके जन्म की बात नहीं करता हूं। जैन रामायण जैन महाभारत में दोनों मोक्ष में गए। फिर तीर्थंकर की बात करूंगा, 24 तीर्थंकर, इसमें 3 तीर्थंकर शांतिनाथ कुंथुनाथ अरनाथ, ये तीनों चक्रवर्ती के रूप में पैदा हुए। करोड़ों लोगों की हिंसा किया, कितनी, लाखों नहीं करोड़ों लोगों की, क्योंकि 6 खंड के ऊपर विजय प्राप्त की, कितना, 6 कॉन्टिनेंटल, 6 कंट्री ने, यू अंडरस्टैंड, तभी उसको चक्रवर्ती कहते हैं। पूरी पृथ्वी का साम्राज्य जिसके पास आता है इसको क्या बोलते हैं, चक्रवर्ती। तो कितनी हिंसा करनी पड़ती है, हमको पाकिस्तान लेने के लिए दम निकल जाता है। तो ये सभी कंट्री का कंट्रोल करना है, तो तीनों ने ऐसा चक्रवर्ती के रूप में फैला हुए। लास्ट बर्थ की बात करता हूँ, चक्रवर्ती भी बने वही अवतार में तीर्थंकर, वही अवतार में केवल ज्ञान, वही अवतार में, तो करोड़ों की हिंसा करने के बाद भी केवल ज्ञान और मोक्ष। और हम चीटों बचाते बचाते यहाँ घूमते हैं। तो कुदरत का कानून सबके लिए एक होता है कि अलग अलग होता है? तो भी इतने इंसान करने के बाद मोक्ष क्यों? क्योंकि मन वचन काया जो है इसका संचालक कौन है? अगर मैं इसका मालिक नहीं हूं तो मैं रिस्पॉन्सिबल भी, अगर मालिक हूं तो रिस्पॉन्सिबल भी। और मालिक ही भाव वो अज्ञान था, कर्ता भाव वो अज्ञान था, अगर वो नहीं है तो आप जिम्मेदार नहीं है। नाउ यू अंडरस्टैंड, तो कर्ता भाव मालिक की भाव वो आपकी दृष्टि में अज्ञान है, और वहां तक कर्म बनते रहेंगे। तो निकालना क्या है, अज्ञान, कौन सा अज्ञान, कर्ता भाव और मालिक की भाव, इसका मैं मालिक नहीं, इसका चलाने वाला नहीं, और इसको भुगतान होती है वो भुगतान करने वाला भी मैं नहीं। तो फिर जो कुछ करेगा इसके लिए मैं जिम्मेदार होगा नहीं, और नहीं होगा तो कर्म बनेगा नहीं, पाप भी नहीं बनेगा और पुण्य भी, और इसका नाम क्या है, जहाँ पाप पुण्य समाप्त होता है इसका नाम क्या है, मोक्ष। के अंदर पाप पुण्य नहीं है। ये बात मेरी दिमाग में सेट होती है कि नहीं होती है, और यहाँ तो कंफ्यूजन होता है, क्या होता है बोलिए, सेट होती है कि नहीं होती है, लॉजिकल समझ में आता है कि नहीं आता है, या कंफ्यूजन है,
તમે વિચાર ને ભાવ છે કીધું એ પાછું હજી વિચાર અને ભાવ અંદરજી આવે છે આપણે ભાવ કરીએ છીએ કે વિચાર આવે છે વિચાર આતે હે વો મિકેનિકલ હે વો પિછલે અવતાર કે કર્મો કા ફલ સ્વરૂપ હે વો કરોંગે નહીં કરોંગે તો ભી આતે હી રહેંગે ઇસમે આપ જિમ્મેદાર ભી નહીં હે અગર જુડ ગયે નહીં તો અગર જુડ ગયે તો ફિર જિમ્મેદાર હે મેરે કો વિચાર આયા તબ આપ જિમ્મેદાર मगर मन का स्वभाव विचार करना है और मैं मन से मुक्त ऐसा शुद्ध आत्मा हूँ तो मैं विचारों के लिए जिम्मेदार नहीं। जबान भाषा वाणी प्रकृति का स्वभाव है वर्तन प्रकृति का स्वभाव है और मैं प्रकृति से मुक्त ऐसा शुद्ध आत्मा हूँ तो फिर मेरी जिम्मेदारी मगर मैंने किया मैंने बोला मैंने सोचा तो फिर जिम्मेदार हो क्योंकि आप मालिक ये मोबाइल फोन है ठीक है आपने परचेज किया है कोई इसको टच करेगा तो क्या होगा अननोन पर्सन गुस्सा होगा कि नहीं होगा मगर आपका नहीं है तो नहीं। तो मोबाइल से राग मिलता है या मालिक की भाव से तो निकालना क्या है यू अंडरस्टैंड निकालना क्या है अगर मालिक की नहीं तो राग होगा आपके पास मोबाइल है मगर मालिक की भाव नहीं है तो रागद्वेष होगा जैसे आपने ये मकान लिया ठीक है भाई मकान का ये विंडो किसी ने बच्चे ने तोड़ दिया दोपहर के समय आप फर्स्ट या सेकंड फ्लोर पे रहते हैं कि बच्चा 15 साल का आया उन्होंने दोपहर को पत्थर लगा के शीशा को तोड़ दिया आपने वहां से देखा क्या होगा गुस्सा आएगा फिर आपने इस मकान को बेच दिया और बगल के मकान में चले गए मकान बेच दिया नए मकान में चले गए 15 दिन के बाद वही बच्चा दूसरी बार आया उन्होंने दूसरा शीशा तोड़ दिया ये मकान का आपने देखा भी फिर क्या होगा तो मकान से राग द्वेष है बच्चे से राग द्वेष है या मालिक किस है तो निकालना क्या है और मालिक की भाव क्यों है क्योंकि अज्ञानता है तो वास्तव में निकालना क्या है अज्ञानता मैं इसका मालिक हूँ वो अज्ञान क्या करना है मकान को त्याग करने की जरूरत त्याग किसे करना है अज्ञानता का नाउ यू अंडरस्टैंड और नॉट सबको समझ में आता है ये वाला ओके तो मेरे पास तो ऐसी ऐसी बातें हैं मैं कोई चमत्कार की बातें नहीं करता हूँ मेरे पास कोई धार्मिक बातें भी नहीं है सामाजिक बातें भी मेरे पास सिर्फ सनातन सत्य जो कुदरत का कानून से दुनिया चलती है वही बात मेरे पास है और इसलिए मैंने उसको टाइटल दिया है अध्यात्म विज्ञान स्पिरिचुअल साइंस ऑन अ बेस ऑफ लॉ ऑफ तो कोई धर्मगुरु भगवान गुरु या संप्रदाय की बात मैं नहीं करता हूँ जो यूनिवर्सल ट्रूथ है उसी की मैं बात तो मैंने आप सबको बेस बता दिया अभी आप में से किसी को भी कोई भी प्रकार का प्रश्न करना है कर सकते हैं किसी को भी कंफ्यूजन है यू कैन आस्क मी प्रश्न जरा थोड़ा लाउडली बोलना ताकि रिकॉर्ड हुए तो मेरा उत्तर जो होगा तो सुनने वालों को समझ में आना चाहिए कि कौन से प्रश्न का उत्तर है तो जो अपने का अज्ञानता है तो अज्ञानता को मिटाना कैसा अज्ञानता को मिटाएंगे कैसे अज्ञानता को मिटाने के लिए विज्ञान की जरूरत है ज्ञान की जरूरत नहीं है ज्ञान और अज्ञान दोनों रिलेटिव सत्य है और विज्ञान सनातन सत्य है यूनिवर्सल ट्रूथ है आप मानो नहीं तो भी वही रहेगा और मानो तो भी और विज्ञान और ज्ञान है वो तो व्यू पॉइंट है आप महावीर को भगवान मानते हैं वैष्णव लोग नहीं मानते हैं तो क्या हो गया क्या हो गया यूनिवर्सल ट्रूथ है यूनिवर्सल ट्रूथ है बोलिए दैट्स इट इसका मतलब व्यू पॉइंट हुआ ना आपका व्यू पॉइंट है मुसलमान नहीं मानते क्रिश्चियन नहीं मानते हैं ब्राह्मण नहीं मानते हैं वैष्णव नहीं मानते हैं ब्रह्मा कुमारी वाले नहीं मानते हैं स्वामीनारायण वाले नहीं मानते इस्कॉन वाले नहीं मानते हैं तो आपका व्यू पॉइंट है बट दिस इज नॉट अ यूनिवर्सल
आप समझे यूनिवर्सल ट्रूथ नहीं। तो हर बात में अगर सनातन सत्य समझेंगे तो भाई उसमें यूनिवर्सल ट्रूथ क्या है? तो गॉड इज अ सोल, प्योर सोल इज अ गॉड। इसमें व्यू पॉइंट अगर मैं नहीं मानूंगा तो भी सोल है क्या नहीं? मेरे को अनुभव नहीं है फिर भी सोल है क्या नहीं? मैं नहीं मानूंगा तो भी है क्या नहीं? क्योंकि ये मान्यता के आधार पे नहीं, वो है तभी इसकी वैल्यू भी, अगर ये नहीं तो उसकी वैल्यू भी। तो आत्मा है वो यूनिवर्सल ट्रूथ है और बॉडी है वो टेम्पररी ट्रूथ है, आज और कल। तो मैं शरीर हूं वो अज्ञान को निकालना पड़ेगा दृष्टि में से, किस में से? आप समझे ना? और वही दृष्टि में सेट करो, मैं मन वचन काया से मुक्त ऐसा। बस इसमें कुछ त्याग की बात आई, छोड़ने की बात आई, यू करेक्ट योर विजन और फिर जैसी दृष्टि वैसी। अगर आप कहोगे मैं शुद्धात्मा हूं तो सब में क्या दिखेगा? तो शरीर नहीं दिखेगा, दिखेगा मगर रिलेटिव सत्य है। तो रिलेटिव सत्य की वैल्यू क्या होती है? टेम्पररी, और वो भी संजोग के आदि। मगर परमानेंट ट्रूथ है वो तो परमानेंट रहेगा, शरीर रहे या ना भी रहे, समझे ना? तो ये बात को बार बार समझना पड़ेगा। हम सबने भगवान की व्याख्या क्या बनाई है? हम सबने भगवान की व्याख्या क्या बनाई है? आप किसको भगवान मानते हैं? नहीं, पहले किसको मानते थे? सच आप किसको मानते हैं? पहले किसको मानते थे? महावीर भगवान को। देखो बोला ने, उन्होंने उत्तर दिया है। आप किसको मानते हैं भगवान? नहीं, किसको मानते हो? कहाँ जाते हैं मैंने नहीं पूछा। आप भगवान किसको मानते हैं? मैंने इतना पूछा, आप किसको मानते हैं? बोलिए मूर्ति को। नाम कह के नहीं, कौन सा भगवान की मूर्ति? कोई भी बताओ जी, जो आपके जानकारी मिल रहे भाई, क्या आप किसका दर्शन दे रहे? आप किसको मानते हैं? सबको भगवान मानते हैं, ये सबको भगवान मानते हैं। अभी आपकी बात से सब भगवान दिख रहे हैं। तो यही कहीं अवतारों से यही तो गलती है, और इसीलिए तो हम संप्रदाय में फंस गए। फिर इसमें से बाहर निकलना आसान नहीं। वो इतना पावरफुल बॉर्डर बना देते हैं, फिर लॉक कर देते हैं, इसमें से बाहर निकलना आसान नहीं है। अगर आप बाहर निकलोगे तो वो कहेंगे आप भटक जाओगे, मर जाओगे, गलती नरक गति में चले जाओगे, ऐसा ऐसा आपको प्रेशर देंगे। क्या देंगे? ऐसे अनुभवी ज्ञानी ऐसा प्रेशर नहीं देते हैं। तीर्थंकर भगवान या केवल ज्ञानी या समर्थ पुरुष ऐसा प्रेशर नहीं देते। दे ऑलवेज एनकरेज यू, नेवर डिसकरेज यू। दे गाइड यू, नेवर मिसगाइड यू। ये मिसगाइड करने वाले प्रेशर देंगे, क्योंकि उसको मालूम है कि यहाँ से एक व्यक्ति बाहर निकल रही है तो मेरी संख्या क्या होगी? ये गड़बड़ हो गई। तो बाउंड्री बना दिया है। क्या बना दिया है? और वो भी कैसी बाउंड्री? इनविजिबल बाउंड्री, बाय लॉ, कानून से बना दिया। कानून की बाउंड्री दिखती है? आपको एक बार बोल दिया कि आप जैन है तो कृष्ण के मंदिर में नहीं जा सकते हैं, वो क्या हो गई? वो दिखती है? नहीं। दिखे नहीं, फिर भी बाउंड्री है। ऐसे नियमों से बाउंड्री बना दिया, फिर क्या होगा? इससे आप बाहर अगर आप गए तो क्या कहेंगे? तुम उसके मंदिर में गए? तुम जैन हो के कौन हो? तुम तो मिथ्यात भी हो गए। बस ये प्रेशर डाल दिया और फिर क्या हुआ? हमारे दिमाग में डर बैठा दिया, ऐसा करूंगा तो ऐसा होगा। तो वितराग पुरुष हमको निर्भय बनाएंगे या भय वाले बनाएंगे? और जो भय देते हैं वो वितराग हो सकते हैं? क्या उसके पास वितराग का मार्ग हो सकता है?
ये हम सबको समझना पड़ेगा। जो भय की बात करेगा वो खुद निर्भय नहीं है, तो हमको निर्भय वो नहीं बना सकते। भय वाला व्यक्ति भय ही बता सकते हैं, वो खुद भय में है, वो आपको निर्भय नहीं बना सकते। वो खुद बंधन में है, रॉन्ग बिलीफ के, वो आपका बंधन नहीं निकाल सकते। ये बात हमको अच्छी तरह समझनी पड़ेगी। यही भ्रांति से हम फंसे हुए हैं, बंधे हुए हैं, और यही भ्रांति को दृष्टि में से मिटाना है। यही भ्रांति को, राइट करो, राइट। तो भगवान की परिभाषा में बताऊं, डेफिनेशन ऑफ गॉड, नॉलेज ऑफ गॉड नहीं, डेफिनेशन ऑफ गॉड। और ये डेफिनेशन यूनिवर्सल ट्रूथ है, कोई धर्म संप्रदाय की नहीं है। मेरी हर बात यूनिवर्सल ट्रूथ होगी। किसी ने क्या कहा वो हमारा सब्जेक्ट नहीं, उनका भी पॉइंट हो सकता है, वो राइट और रॉन्ग वो भी हमारा सब्जेक्ट नहीं है। हमारे पास यूनिवर्सल ट्रूथ की बात है, फिर आपको डिसाइड करना है कि ये सही है कि नहीं। तो मैं भगवान की परिभाषा आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। उसमें मैं आपको चार प्रश्न करूंगा, आपको सिर्फ आंसर हाँ या ना में देना है, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। और मेरे चार प्रश्न प्रैक्टिकल रहेंगे। कैसे रहेंगे? थियोरेटिकल नहीं, प्रैक्टिकल। सबसे पहला प्रश्न है, भगवान नामी होंगे या अनामी? अनामी। कॉपी मत करो, अनामी। सच्चे? तो मूर्ति का नाम नहीं होता है तो मानते हैं ना, भगवान नाम के रूप में ही मांगते हैं ना, कि मैं महावीर भगवान का दर्शन करने के आया, मैं पार्श्वनाथ भगवान का, तो आप नाम तो बोलते ही, तो मेरे बिना नहीं। आप कौन सा मंदिर में जाते हैं? मैं तो महावीर के मंदिर में जाता हूँ, मुझे पार्श्वनाथ के, मैं उनको बिलीव करता हूँ, पार्श्वनाथ को मैं हर महीने 15 दिन जाता हूँ मैं पूनम। इट्स कनेक्टेड विद द टाइटल, यस और नो? आपकी हर क्रिया हर सोच टाइटल के साथ जुड़ी हुई है, नॉट ओनली द आइडल। अगर पितराग मूर्ति के पास जाते तो कोई मूर्ति में फर्क नहीं होगा आपको, मगर आप नाम के साथ जाते हैं, यस और नो? मैन मेड है तो नाम भी आदमी ने बनाया नहीं, नाम आदमी ने बनाया वो छोड़ दो, हम क्या मानते हैं वो मेरा सब्जेक्ट है, किसने बनाया वो मेरा सब्जेक्ट, हम मानते हैं कि नहीं इसको? हाँ, प्रश्न ये है कि आप क्या बिलीव करते हो, भगवान नामी है या अनामी? मैं भगवान की बात कहा, मैंने व्यक्ति का प्रश्न नहीं किया है। Am I right or wrong? मैंने प्रश्न कौन सा किया, भगवान का नाम होता है या नहीं होता है? मैंने व्यक्ति का नाम होता है कि नहीं होता है वो मेरा प्रश्न नहीं है। I am talking about the God, not person. Correct? Yes. So don't create the confusion in your mind. तो पहले भगवान नामी होता है कि अनामी? अनामी। जिसका नाम है इसका नाम। करेक्ट, यस और नो? यस। प्रश्न नंबर दो, भगवान रूपी होते हैं या अरूपी? अरूपी। जिसका रूप होता है उसका यस और नो? हर बात में आप स्टैंप लगाओ, ताकि आप कन्विंस करते हो, मेरी बात सुनने के लिए नहीं, कन्विंस करो या तो क्वेश्चन करो, हाँ कहो या तो क्वेश्चन करो, मैं उत्तर देने के लिए तैयार हूं। ब्लाइंडली यस मत कहो। तो सबसे पहला बात, भगवान नामी है कि अनामी? तो भगवान अनामी है। प्रश्न नंबर दो, भगवान रूपी है कि अरूपी है? तो भगवान अरूपी है। प्रश्न नंबर तीन, भगवान जन्म मरण वाले है कि अजन्मा मरण? अजन्मा। बोलिए, अजन्मा। बोलिए, भगवान अजन्म अमर है। और लास्ट क्वेश्चन, भगवान टेम्पररी है कि परमानेंट? बोलो। हम जिसको भगवान मानते हैं वो नामी है, रूपी है, जन्म मरण वाला है और टेम्पररी है, चारों उत्तर में गलत है, यस और नो? यस। हम जिसको भगवान मानते हैं, टाइटल इज योर,
मगर जिसको मानते हैं वो नामी है, रूपी है, जन्मनो माने हैं और टेम्पररी है, चारों उत्तर में गलत है। यू आर रॉन्ग, कोई भी टाइटल लोगे देन यू आर रॉन्ग। अगर आपने माही बोल दिया तो वो नामी हो गए, रूपी हो गए, जन्मनो माने और टेम्पररी, तो चारों उत्तर में क्या है, भगवान की भाषा में क्या है? आप उसका टाइटल कोई भी चेंज कर दो, प्रिंसिपल इज अ प्रिंसिपल। आप इसको अवतार कहो, इंसान कहो, तीर्थंकर कहो, कुछ भी कहो, प्रिंसिपल फॉर ऑल। टाइटल बदलने से प्रिंसिपल चेंज। आप इसको तीर्थंकर बोलोगे तो भी चेंज नहीं होगा, आम इंसान कहोगे तो भी चेंज नहीं होगा, अवतारी कहोगे तो भी चेंज नहीं होगा। जो विनाशी है वो विनाशी ही रहेगा, जिसका रूप है वो विनाशी रहेगा, जिसका नाम है विनाशी रहेगा। अब इसको अवतारी बोलो या कॉमन मैन बोलो, मगर विनाशी तो विनाशी रहेगा, वो अविनाशी नहीं बनेगा। यस और नो? यस। और भगवान टेम्पररी होता है, परमानेंट? परमानेंट। तो जो भी टेम्पररी है इसको कोई भी टाइटल दे दो, मगर वो सब्जेक्ट टू गॉड नहीं है, सब्जेक्ट टू गॉड नहीं है। आपको जो टाइटल देना दो, उसको राजा दो, चक्रवर्ती दो, तीर्थंकर दो, वासुदेव दो, प्रतिवासुदेव दो, कोई भी टाइटल दे दो, देवलोक भी दे दो इसको, कोई तकलीफ नहीं, मगर टाइटल वाला है वो गॉड नहीं है। आपको ये पक्का समझना पड़ेगा, नो कंफ्यूजन क्रिएट। टाइटल जो देना है दो, मगर टाइटल सब्जेक्ट टू गॉड नहीं है। ये हम सब ने ऐसा सुन सुन के, पढ़ पढ़ के अपने ब्रेन को वॉश कर दिया। क्या कर दिया? एक्सक्यूज निकाल दिया। एक्सक्यूज से लॉ ऑफ नेचर चेंज नहीं होगा, वो आपका सेटिस्फेक्शन है मेंटली, बट दिस इज नॉट अ यूनिवर्सल ट्रूथ। और मेरा हर सब्जेक्ट क्या है? यूनिवर्सल ट्रूथ है, व्यू पॉइंट नहीं है। कोई भी टाइटल दोगे, राम का, कृष्ण का, महावीर का, शिव का या स्वामीनारायण का, मैं प्रिंसिपल वही रहेगा, जिसका नाम है इसका, जिसका रूप है इसका, जो जन्म मरण वाला है वो भगवान नहीं हो सकता है, और जो टेम्पररी है वो भी गॉड। तो गॉड किसको कहेंगे? आत्मा। इसका नाम नहीं है, रूप नहीं है, जन्म मरण नहीं है और परमानेंट है। यस और नो? तो गॉड इज इक्वल टू आत्मा, इट इज कंफर्म। Yes. Little bit loudly. इसे बात विचार सिद्धांत तत्व, तो विचार विवेक शांत रूप छह सनातन तत्व का करना है या किस चीज? छह सनातन तत्वों में ये सब कुछ आ जाता है, सब कुछ आ जाता है। विचार विवेक किस चीज का, समझो खाली बैठे रहे तो किस चीज का विचार विवेक पूर्वक करना चाहिए, हम पुरुषार्थ क्या? विवेक पूर्वक विचार ये करना चाहिए कि हमको इस दुनिया का प्रॉफिट एंड लॉस देखना है या आत्मा का अस्तित्व है उसमें जागृति रखना है, या आपका विवेक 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 और विनय आध्यात्म मार्ग में होना चाहिए। नाउ यू डिसाइडेड कि आप अमूल्य की वैल्यू करोगे या मूल्य वालों की, यू डिसाइडेड। और जो मूल्य वाला है वो टेम्पररी है, जो अमूल्य है वो परमानेंट है। इस क्षण में आपको किसकी वैल्यू करना चाहिए, यू डिसाइडेड। कर विचार तो बस आपको करना है, तो मैं विनाशी की वैल्यू करूँ या अविनाशी की। वैल्यू का मतलब होता है आई एम टॉकिंग अबाउट द विजन, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द थॉट, स्पीच एंड एक्शन। वंस अगेन आई रिपीट इट एंड रिपीट इट, सो डोंट क्रिएट द कंफ्यूजन इन योर माइंड कि मैं मन वचन काया की बात करता हूँ। इसके साथ आप जोड़ना नहीं, क्योंकि ये आपके हाथ में नहीं है, तो ये मेरा सब्जेक्ट भी नहीं। जहाँ आपके पास फ्रीडम है वो मेरा सब्जेक्ट है, जहाँ यूनिवर्सल ट्रूथ है वो मेरा सब्जेक्ट है, जहाँ मैकेनिकल पार्ट है वो मेरा सब्जेक्ट। हम सोच सकते हैं कि आखिर में वैल्यू विनाशी की करूं क्या विनाशी की, मूल्य वाले की करूं या अमूल्य की, ये आपको डिसाइड करना है। दोनों है, रिलेटिव सत्य भी है और सनातन सत्य भी है, चूज एनीवन। और जो चूज करोगे
उसका आपको बेनिफिट मिलेगा। यह सुन लो, अगर आप विनाशी में रहोगे तो उसका लाभ मिलेगा राजवेश का, अगर आप अविनाशी में रहोगे तो आप विधराज बनोगे। वो आपको चूज करना है, दैट इज योर चूज सब्जेक्ट, दैट इज योर सिलेक्शन। यह सुन लो, बराबर है कि नहीं? तूने ये कहा, इन्होंने छह बातें बताई। हूँ कौन छू, क्या थी थयो, सुस्वरूप छे मारू करू, कौन आ संबंधे वर्गना, ए राखू के पर हरू, एनो विचार विवेक पूर्वक शांत भावे मैं करू, तो सर्व आत्मिक ज्ञान ना सिद्धांत तत्व अनुभव। रे आत्मतारो शीघ्र एने ओळखो, सर्वात्मा सम दृष्टि दो, आ वचन ने हृदय धरो। आखिर बात यही है कि मैं अपनी दृष्टि में, ये मेरा फादर है, मदर है, हस्बैंड है, वाइफ है, बच्चा है, सास है, बहू है, परिवार है, समाज है, इसको ध्यान में रखूं कि मैं भी आत्मा हूं और हर प्रकृति में आत्मा देखूं। दैट इज योर चॉइस। और ये मेरी बात वन सेकेंड किसके ऊपर है? दृष्टि के ऊपर है, क्रिया के ऊपर। तो इसका व्यवहार हस्बैंड के साथ क्या होना चाहिए, वो मेरा शब्द है। वंस अगेन मैं बार बार रिपीट करूंगा, क्योंकि भूतकाल में बहुत लोगों ने गलती किया है। मेरे हर सत्संग में मन वचन काया बीच में ला देते हैं, वो मेरा सब्जेक्ट। मेरा सब्जेक्ट किसके ऊपर है? विजन। और बार बार लाते हैं प्रकृति, मैं बात करूंगा विजन का, बार बार ला देंगे प्रकृति और मैं उसकी बात नहीं करता हूँ, आप समझे ना। तो इसको पत्नी के साथ, पति के साथ, बच्चों के साथ, परिवार के साथ, समाज के साथ, राष्ट्र के साथ क्या व्यवहार करना है वो हमारा विषय है, क्योंकि ये कुदरती, उसमें आपके पास फ्रीडम तो मेरा सब्जेक्ट भी नहीं है। मेरी हर बात क्लियर है? आपको शायद कोई बात नहीं समझ में आती है तो वो मेरा सब्जेक्ट नहीं है। यू कैन आस्क मी क्वेश्चन, मैं उसका सॉल्यूशन दूंगा, मगर दिमाग में रख के फिर आप प्रश्न नहीं करोगे तो मैं क्या करूंगा। तूने ये कहा कि आप कौन है वो जानो, हूँ कौन छू, मारू स्वरूप शू छे, आ छे के आ छे, नक्की करो पहला मैं कौन हूँ, हूँ कौन छू, क्या थी थे, हूँ खाओ क्या थी, आई एम, नोबडी क्रिएट मी, ओनली द बॉडी समबडी दे क्रिएटेड, बट माय रियल सेल्फ नोबडी कैन, आई एम परमानेंट फ्रॉम थाउजेंड्स ऑफ बर्थ, आई एम, यस और नो, और हजारों साल अवतार तक मैं रहूंगा, मेरा जन्म मरण नहीं है, और जिसका जन्म मरण है वो मैं नहीं हूं। ये लाइन ऑफ डिमार्केशन आपके विजन में परफेक्ट करनी पड़ेगी, यस और नो भाई साहब, यह सुन लो, लाइन ऑफ बीमार के आप कहां खो गए, आत्मा में चले गए। लाइन ऑफ बीमार के सुन, मैंने कहा मैं साइंस की बात करता हूं, यू हैव टू पे अटेंशन हियर, दिस इज नॉट अ स्टोरी ऑफ रामायण महाभारत और महावीरा, दिस इज साइंस। थोड़ी सी बात समझ में नहीं आएगी तो आगे की बात समझ में नहीं आएगी, ये फंडामेंटल बात है, ये कोई स्टोरी नहीं। अगर इसमें से एक भी बात में अटेंशन नहीं रहा तो फिर आगे की बात नहीं, प्रिंसिपल की बात है, अगर वो समझ में नहीं आएगा फिर गड़बड़ हो जाएगा। कौन छू, क्या थी थयो, सुस्वरूप छे मारू खरु, खरु स्वरूप कयु छे, आत्मा छे, कोना संबंधे वर्गणा, કોના સંબંધે વર્ગણા, આ વ્યક્તિને આધારે વર્ગણા છે ના, અજ્ઞાનને આધારે છે, તો કાઢવાનું શું છે, કેટલા અવતારથી આ વ્યક્તિઓને સુધારવા પ્રયત્ન કર્યા, ક્યાં તો આને ક્યાં તો બીજાને, એટલે ભાઈ દ્રષ્ટિ સુધારને, આને ક્યાં સુધારે છે, આ તો સુધાર્યા પછી બાળી નાખવાનું, યસ કે નો, ઇસકો કરેક્શન કરને સે ક્યા ફાયદા, વૈસે ભી જલાના હૈ, યસ ઓર નો, जो जलता नहीं है मैं वो हूं, तो उसी को ही मैं ध्यान में रखूं। जो जल जाने वाला है, जो समय की मर्यादा के अधीन है, इसमें अटैच होके कोई बेनिफिट कुछ भी, सब कुछ होते हुए भी कुछ भी नहीं है, क्योंकि यही हम नहीं है
तो उसके आधार से जो सत्ता संपत्ति संबंध साधन हमारा हो सकता है। सो स्वरूप छे मारू करू कोना संबंध वर्गणा ये राखू के वर्गणा क्यों है? अज्ञानता की वजह से, व्यक्ति की वजह से नहीं। 24 तीर्थंकरों ने अपवाद रूप को एक के छोड़ के सभी ने शादी किया। रामकृष्ण ने भी शादी किया था, यस और नो? और हमको कम कहते धर्मगुरु आप शादी मत करो, सन्यास ले लो। और सन्यास लेके भी जिन्होंने शादी किया इसको भगवान मानो, नहीं समझ में आया? जिसके परिवार का इसको भगवान मानो, यस और नो? तो ये तो भ्रांति हो गई, आपको नहीं करने का, मगर भगवान किसको मानने का जिन्होंने शादी किया है उसको? तो ये कंफ्यूजन नहीं है, इसमें कुछ एथिक है? एथिक समझते आप? इट्स अ व्यू पॉइंट, इट्स अ व्यू पॉइंट, बट देयर इज नो प्रिंसिपल, यस और नो? तो हम प्रिंसिपल को समझने के लिए बैठे हैं, रिलेटिव सत्य को समझने के लिए नहीं बैठे हैं। वो तो है आपके पास, वो देने के लिए नहीं आया हूं मैं, उसमें से बाहर निकालने के लिए आया हूं। तो प्रिंसिपल समझना पड़ेगा, वो भगवान नहीं है, ये भी भगवान नहीं है, भगवान तो अंदर बैठा है। और इसलिए मैंने पब्लिक के सामने कहा है कि रामकृष्ण महावीर जैसे जितने भी लोग हैं नामी लोग, इसमें से एक व्यक्ति भगवान नहीं थे, मगर इसके अंदर भगवान थे जो मोक्ष में गए और सभी के शरीर को जला दिया गया, यस और नो? और जो जलता है इसको हम भगवान मानेंगे? बोलिए, इसको भगवान मानेंगे? और जो परमात्मा जलता नहीं है इसको तो हम मानते नहीं है। दृष्टि परिवर्तन, चेंज योर विजन, गॉड इज आई एम बट बॉडी इज नॉट आई एम, यस और नो? ये बॉडी भी नहीं है, इसको चलाने वाले भी नहीं है, और जो सफरिंग करता है वो भी सफरिंग करने वाला में है? तो राग द्वेष की जरूरत नहीं है, मालिक की भाव कर्ता भाव की जरूरत नहीं है। हमारे जो अमेरिका के प्रेसिडेंट थे ना ओबामा, वो इलेक्शन में बोलते थे आई कैन, क्या बोलते थे? अगर आपने किसी ने सुना है तो हर प्रवचन में आई कैन, और मेरे हर सत्संग में होता आई एम, क्या होता है? मैं हूं तो दुनिया है, मैं नहीं तो ये शरीर है तो दुनिया नहीं है, मैं हूं तो दुनिया है, मैं नहीं हूं शरीर 6 महीने रखोगे दुनिया है, आत्मा नहीं है शरीर है दुनिया है, तो मैं हूं तो दुनिया है, तो कीमत किसकी है? मेरी है, शरीर की नहीं है। शरीर को मैं निकलने के बाद भी शरीर आप रख सकते हैं चाहे तो 6 महीना 12 महीना, यह सुन लो, मगर वो मैं तो कीमत मेरी है, आई एम। अगर मैं हूं तो दुनिया है, मैं नहीं हूं तो दुनिया नहीं है, शरीर है दुनिया नहीं है, मैं हूं तो दुनिया है, यह सुन लो। तो चेंज योर विजन, चेंज योर एंड थिंक अबाउट द यूनिवर्सल ट्रूथ, जो सनातन सत्य है, जो शाश्वत सत्य है, इसके लिए समझने की कोशिश करो, तभी आप भ्रांति से अज्ञानता से बाहर निकलोगे, नहीं तो पॉसिबल नहीं। या कलयुग में भ्रांति में से बाहर निकलना पॉसिबल? हर जगह जाओगे, हर किताब पढ़ोगे, इसमें भ्रांति का ही ज्ञान है, क्योंकि हर शास्त्र या हर धर्म व्यक्ति के साथ जुड़ा हुआ है, यस और नो? संस्थाओं के साथ जुड़ा है, क्रियाकांड के साथ जुड़ा है, धर्म गुरुओं से जुड़ा है, यस और नो? तो फिर आप कहोगे कि मेरे को भ्रांति से बाहर निकलना है, वो पॉसिबल? आपको ये सब बातें माननी पड़ेगी। और जब मेरे को साइंटिस्ट ने प्रश्न किया कि स्वामी जी यू आर टॉकिंग अबाउट द स्पिरिचुअल साइंस, तो दुनिया के इतने सारे धर्म क्या है? दुनिया में इतने सारे धर्म है ना, वो क्या है? और आप आध्यात्म विज्ञान की बात करते हैं, वो क्या है? तो मैंने सिंपल बता दिया, ऑल रिलीजन ऑफ द वर्ल्ड वो फॉर्मेट है। क्या है? एंड आई एम टॉकिंग बियॉन्ड फॉर्मेट, क्या करता हूं? बियॉन्ड की बात करता हूं, जिसमें फॉर्मेट ही नहीं है। फॉर्मेट तो रिलेटिव सत्य है, तो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ फॉर्मेट? फॉर्मेट का मतलब होता है हर धर्म में एक भगवान का टाइटल चाहिए, यस सुन लो,
आई एम टॉकिंग अबाउट द ऑल रिलीजन, नाउ यू हैव टू रिप्लाई। हर धर्म के अंदर एक भगवान का टाइटल चाहिए, एक गुरु का टाइटल चाहिए, एक मंदिर का या धर्म के स्थान का टाइटल चाहिए, एक मंत्र का टाइटल चाहिए, या सुन लो फिर शास्त्र का टाइटल चाहिए, टेक नहीं चाहिए, फिर वर्तमान डिसाइपल्स एंड फॉलोअर्स का टाइटल चाहिए हर धर्म में, रिचुअल्स का टाइटल चाहिए हर धर्म में अलग अलग, और संस्था का टाइटल चाहिए, या सुन लो इसको क्या कहेंगे, और मेरी बात क्या है बियॉन्ड, इसमें फॉर्मेट की बात नहीं आएगी, यस और नो। तो फॉर्मेट रिलेटिव सत्य है या फॉर्मेट से ऊपर की बात रिलेटिव सत्य है, कौन सी है? फॉर्मेट की बात क्या है? रिलेटिव सत्य, और फॉर्मेट के ऊपर की बात यूनिवर्सल ट्रूथ, क्योंकि फॉर्मेट में यूनिवर्सल ट्रूथ नहीं होता है और यूनिवर्सल ट्रूथ में फॉर्मेट नहीं होता है। चूज एनी वन, आइदर यू फॉलो द फॉर्मेट और आइदर यू फॉलो द यूनिवर्सल, दोनों साथ में विजन में नहीं रख सकते। एक्शन में भले होता है, विजन में नहीं होना चाहिए, विजन में एक होना चाहिए, दृष्टि में एक होना चाहिए, आइदर यूनिवर्सल ट्रूथ या फॉर्मेट। एक्शन में भले आप यू फॉलो द ट्रेडिशन, नो प्रॉब्लम, ये प्रकृति की बात है, ये आपकी बात नहीं। और विजन आपकी बात है, विजन में आप ट्रेडिशन को फॉलो करना चाहते हैं या यूनिवर्सल ट्रूथ, फॉर्मेट को फॉलो करना चाहते हैं या यूनिवर्सल ट्रूथ, ये आपके विजन का प्रश्न है, ये एक्शन का प्रश्न है। सो द एक्शन एंड विजन बोथ आर द, एक्शन इज कंट्रोल एंड गवर्न बाय द लॉ ऑफ नेचर एंड विजन इज योर करंट कैपिटल। तो मेरी हर बात किसके ऊपर है? विजन के ऊपर, एक्शन के ऊपर। समझ में आया कि नहीं आया? अभी तक आपने लाइफ में कभी ऐसी बात सुनी है? सुनी है आपने? सुनी है पहले कि नहीं सुनी है? है? जो सुनी है वो गोल गोल सुनी है विद कंफ्यूजन, और पढ़ी भी नहीं है, सुनी नहीं है, पढ़ी नहीं है, फिर भी स्वीकार करने का मन होता है, इसको कहते हैं अनुभवी पुरुष का पावर। जो पढ़ी भी नहीं है, सुनी भी नहीं है, वो भी स्वीकार करने का मन होता है, तो पावर है इसके अंदर, ताकि हमारी हर भ्रांति को वो मिटा देता है। कितने साल से भ्रांति है वो इम्पोर्टेंट नहीं है, मगर भ्रांति को मिटाने की ताकत जो है वो ज्ञानी पुरुष के अनुभव का पावर है। नहीं तो ये बात स्वीकारना आसान, ये बात स्वीकारना आसान नहीं। जी, अभी नया ट्रेंड ऐसा निकला है कि यूथ लोगों को मोटिवेशन करने के लिए अफर्मेशन कराया जाता है, जैसे मैं आत्मा हूँ, अभी सुबह उठते कि बोला मैं आत्मा हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं सुंदर हूँ, मैं सुखी हूँ, एक अफर्मेशन कराया जाता है। तो फिर अपना साइंस तो बोलता है मन वचन काया, ये पूरा टीचर, फिर अफर्मेशन कराने से तो कोई बेनिफिट नहीं होगा? मोटिवेशन तो बिजनेस है, ये बिजनेस थोड़ा है। मोटिवेशन इज अ प्योरली बिजनेस। जो भी लोग मोटिवेशन में लेक्चर देते यू हैव टू पे द मनी, और जो तीर्थंकर भगवान देशन देते यू आर नॉट टू पे द मनी, दैट इज अ फंडामेंटल डिफरेंस। सो डोंट कंपेयर विद द मूल्य एंड अमूल्य। मैंने पहले भी डेफिनेशन दे दिया, मूल्य का मतलब ही टेम्पररी, फिर कौन बोलता है वो सब्जेक्ट नहीं है, अमूल्य का मतलब ही मूल्य नहीं है, सो इसकी वैल्यू है, सो यू कैन नॉट कंपेयर विद द मूल्य एंड अमूल्य। का मतलब स्वामी जी, फिर उन्होंने अफर्मेशन ऐसा कराते तो उन्होंने क्या बोलते, तुम जैसे जैसे विचार करोगे तो आगे तुम्हारा जो भी परिवर्तन, अभी नई युवा पीढ़ी को या जिसको भी समझाते हैं कि अफर्मेशन करो, सुबह उठते कि पांच पांच बार बोलो, जो भी वो लोग कराते हो, तो फिर अपना तो साइंस परफेक्ट यही बताता है कि पूरा डिस्चार्ज है मन वचन का है, फिर ये मतलब उनका अफर्मेशन कराने के मतलब उनके पीछे उनका वो क्या भावना हो सकती है? बिजनेस है, मैं ऐसा प्रेजेंट करूंगा ताकि आप मेरी वाणी से प्रभावित होंगे और आप मेरे को पैसा देंगे, बार बार आएंगे, बार बार टिकट लेंगे, दैट इज माय प्रोफेशन।
एंड दिस इज नॉट माई प्रोफेशन, ये मेरा प्रोफेशन नहीं है, आप समझे, ये मेरा एक्सपीरियंस है, मेरा विजन है, मैं दुनिया को इसको सेल करने के लिए आया हूं, सेल करने के लिए नहीं आया हूं। माई सब्जेक्ट इज नॉट मनी, माई सब्जेक्ट इज नॉट शिष्य, माई सब्जेक्ट इज नॉट टेम्पल, माई सब्जेक्ट इज यू आर नॉट फॉलो मी, यू फॉलो द लॉ ऑफ नेचर। और वो कहेंगे, हम कहेंगे वो फॉलो कर, यू अंडरस्टैंड मी, सो दैट इज अ फंडामेंटल डिफरेंस, फंडामेंटल समझते हैं, यू कैन नॉट कंपेयर विद द मूल्य एंड अमूल्य, यू कैन नॉट कंपेयर द एक्शन एंड विजन, मेरी बात विजन पे है, उनके बात तो कहां कंपेयर करोगे, वो तो जाएंगे ना, क्या करोगे आप, क्या કરોંગે આ વાઇબ્રેશન્સ ને બહુ બધું એટ્રેક્ટ કરો કે છે અત્યારે જે આ મોટિવેશનલ સ્પીકર બધા બોલે છે મેને સભી મોટિવેશન વાલે કો જ્યાદાતર યુટ્યુબ મે સુન લિયા હે તો વાઇબ્રેટ ઓર જ્યાદાતર મોટિવેશન વાલે જો પહેલે વાત કરતે થે અભી સુનો ગૌર સે હા ઉનકે 5 સાલ પહેલે કી 3 સાલ પહેલે કી 5 સાલ પહેલે કી ઉસકી વિડિયો દેખ લો ઓર આજ કી કરન દેખ લો ઇસમે आसमान जमीन का फर्क है, एक ही व्यक्ति की बात करता हूं, यू अंडरस्टैंड मी, बिकॉज नाउ दे लिसन फ्रॉम द अदर पीपल एंड दे पुट अप द मैसेज एज अ बिजनेसमैन फॉर मार्केटिंग। अभी वो बात करेंगे लॉ ऑफ नेचर की, कुदरती कानून की बात करेंगे, कर्म के सिद्धांत की बात करेंगे, 5 साल पहले का इसको सुन लो तो वो ये बात ही नहीं होगी उसके, नहीं समझ में आया, तो उनके पास क्या है, जो अच्छी अच्छी बातें वो कैचअप करके प्रेजेंट करो, इट्स अ गुड बिजनेस एंड गुड मार्केटिंग एंड हाउ टू मेक मनी, हाउ टू अर्न मनी फ्रॉम द मैक्सिमम पीपल, दैट इज द गोल ऑफ हिज लाइफ। मेरा गोल ऑफ लाइफ वो नहीं है, यू अंडरस्टैंड मी, तो उनका तो बिजनेस है, प्रोफेशन है, दे कैन प्रेजेंट लाइक दैट वे, यू कैन नॉट कंपेयर दिस साइंस एंड दैट। अपना सत्संग तो ये बाहर जाएगा, तो स्वामी जब ऐसा प्रकाश डालिए, मतलब दुनिया कैसा है, पंडितों के पास जाना, वास्तु वाले के पास जाना, चाहे तो वो ज्योतिष शास्त्र के, उसके पीछे जा जा के मतलब माइंड में इतना परेशान होता, आप ऐसा प्रकाश डालिए कि लोगों को इसका खुलासा हो, ताकि वो ये जो अंधविश्वास पे चल रहे, वो अंधविश्वास उनका निकले, आप उस पर कुछ प्रकाश डालें। मेरी हर बातें अंधविश्वास को निकालने के लिए तो है, अभी किसको निकालना है वो मेरा शब्द कैसे होगा, तो मेरे को नहीं निकालना है तो मैं क्या करूंगा, ये मेरा शब्द थोड़ा है, आप प्रश्न करोगे तो मैं उत्तर देने के लिए तैयार हूं, मैं जो मानता हूँ वही मानता हूँ, और फिर तो नहीं मानूंगा तो मैं क्या करूंगा, ये मेरा विषय थोड़ी है, आप समझे। आप देखो 24 तीर्थंकर के पास हम बैठ कर आए, और रामकृष्ण जैसे बहुत सारे अनुभवी ज्ञानियों के पास पर बैठ कर आए, फिर भी हमने इसको नहीं माना, तो आज यहाँ घूमते हैं, तो इसके लिए उसकी मिस्टेक नहीं है, हमको नहीं मानना है तो वो हमारी मर्जी है, वो क्या करेगा, अगर माओ भी कहेंगे मेरे को नहीं सुनना है उनकी बात, तो फिर वो क्या करेगा, कर सकते हैं कुछ नहीं कर सकते। इसीलिए तो मैंने बार बार सत्संग में कहा कि महावीर की धर्म पत्नी जब महावीर ने दीक्षा लिया, उसके बाद उनका लाइफ 42 ईयर्स का था, एट द एज ऑफ 30 दीक्षा लिया, और एट द एज ऑफ 72 निर्वाण हुआ, उसके बीच जो 42 ईयर्स का जो उनकी लाइफ है, उसमें कभी भी उनकी धर्म पत्नी उसको मिलने तक नहीं गई, तो महावीर क्या करेगा, फोन करके बुलाएगा, व्हाट्सअप करेगा, SMS करेगा, ईमेल करेगा, क्या करेगा, आना है तो उनकी मर्जी है, नहीं आना है तो उनकी मर्जी है, मेरा काम तो जो आता है उनको बताना है, जो नहीं आता है उनको, वो मेरा सब्जेक्ट भी, कौन लोग नहीं आते वो मेरा सब्जेक्ट नहीं है, कौन लोग आए हैं वो मेरा सब्जेक्ट है। हाँ स्वामी जी, मेरा सिर्फ इतना बोलने के, आपका साइंस हमको मिल गया अल्टीमेट, अब हम पकड़े, हम मिसगाइड नहीं हो रहे अभी, लेकिन कुछ लोग ऐसे अब परिवार में भी मिसगाइड हो जाते हैं, तो उनको यदि हमारे को कुछ बोलना है तो उसके लिए मैं पूछना चाह रही हूँ कि वो कैसा, हम तो मिसगाइड हो, क्यों आप प्रश्न करो तो मैं उत्तर देने के लिए तैयार हूँ ना, इसको इसका प्रॉब्लम क्या है वो मेरे को बताओ तो मैं आपको उत्तर क्या देना वो बताऊंगा, ऐसे कैसे बताऊंगा आपको, स्वामी जी नहीं स्वामी जी, उनको कौन से प्रश्न है वो बताऊंगा, तो एक एक करके मैं उत्तर दूंगा। स्वामी जी सॉरी, जो मेन जी कहता था मोटिवेशन प्रोग्राम जो कहता था, ये
પોઝિટિવ ફ્રેમમાં રાખવા માટે જે બધા પ્રોગ્રામ્સ કાર્યક્રમ ચાલે છે, એટલે ઘણા બધા જણા જે પોઝિટિવ ફ્રેમમાં આવવા માંગે છે, જે નેગેટિવ ફ્રેમમાં હોય, ડિપ્રેસ્ડ હોય કે ડલ હોય, તો એ લોકોને પોઝિટિવ ફ્રેમમાં રાખવા માટે બધા મોટિવેશનલ પ્રોગ્રામ ઘણા બધા થાય છે. બટ ઇટ ઇઝ અ મેડિસિન ઓફ માઇન્ડ ઓર સ્પિરિચ્યુઅલ પાથ. तो जो दर्दी है उसको तो पेशेंट की मेडिकल चाहिए. मैं मेडिसिन नहीं दे रहा हूँ, माय सब्जेक्ट इज नॉट मेडिसिन. वो मेडिसिन है, कोई डिप्रेशन है, कोई डिग्रेड हो गए हैं या कोई नेगेटिव में चला गया है, तो उसका इलाज वो करता है. तो देर इज नथिंग बट पेशेंट एंड डॉक्टर, तो देट इज नॉट माई सब्जेक्ट. उनके लिए वो करेक्ट है, पेशेंट के लिए भी करेक्ट है, डॉक्टर के भी लिखे, डॉक्टर को फी मिलती है, पेशेंट को इलाज होता है, मगर वो मेरा सब्जेक्ट. मैं किसी को डॉक्टर नहीं मान, मैं डॉक्टर नहीं हूँ और मैं किसी को पेशेंट नहीं मानता हूँ. मैं डॉक्टर नहीं. स्वामी जी, उदय कर्मच है. एक मिनट स्वामी जी, तो उदय कर्मच तो है. આમાં એક જ છે, એ લોકો જે માને છે કે યુનિવર્સ બેઠું છે તમને દેવા માટે, તમે જે માંગો એ મળશે, એ વાઇબ્રેશન્સ દો. આ ટ્રુ છે કે ફોલ્સ? બસ રામ ને વનવાસ કેમ જોવું પડ્યું? ટ્રુ છે કે ફોલ્સ? એટલે તો બધા ભટકી જાય. નહીં, તમે આન્સર આપો. ગોળ ગોળ નહીં, તમે પ્રશ્ન પૂછો, જવાબ આપો. હા, ફોલ્સ છે. કૃષ્ણ ભગવાન, કૃષ્ણ ભગવાન જન્મ જેલમાં કેમ થયો? ટ્રુ કે ફોલ્સ છે? કૃષ્ણ ભગવાન નો જન્મ જેલમાં કેમ થયો? ટ્રુ છે કે ફોલ્સ છે? મહાવીર કો ભી કાન મેં ખા લગા તો ક્યા ઉસકે પાસ અજ્ઞાન થા, ઇસીલિયે યે કર્મ કા થા ફલ. ઇસમે પોઝિટિવ નેગેટિવ કહાં ગયા? ક્યા વો પોઝિટિવ સોચેંગે તો કર્મ ફલ નહીં લગેગા? યે તો ભ્રાંતિ હૈ. इसीलिए मैंने कहा ये प्रोफेशनल ज्ञान है, कमर्शियल ज्ञान है, ये सनातन सत्य नहीं है. ये बात आपको समझनी पड़ेगी. मैं किसी को डिग्रेड नहीं करना चाहता हूँ. जो उनका स्टेटस है, इज अ प्रोफेशनल पर्सन एंड दे आर टॉकिंग विथ यू फॉर मनी पर्पस. उनके पास जो एबिलिटी है वो शेयर करते हैं, आप इसका पेमेंट करते हैं. जैसे मैं डॉक्टर हूँ तो मेरे पास मेडिकल का ज्ञान है, तो मैं आपका इलाज करता हूँ, आप मेरे को पेमेंट करते हैं, तो मैं उसको मना नहीं करता हूँ. ये बिजनेस की बात है, प्रोफेशन की बात है. मेरी बात प्रोफेशन के बियॉन्ड प्रोफेशन है, तो दोनों में कंपेयर नहीं हो सकती. ना स्वामी जी, वैसा नहीं. आपका साइंस दिल्ली में, हम तो मिसगाइड होते ही नहीं. कहां पे भी गए तो मिसगाइड होते नहीं. युवा पीढ़ी हम पाचन पहली से आती है. टॉपिक ये ली कि अभी की युवा पीढ़ी इसके पीछे बहुत जा रही है, पूरी है आज के इसके लिए. मैं ये क्वेश्चन इनको पूछो, युवा पीढ़ी को, कि आपके पास श्वास लेने की फ्रीडम है या नहीं है. सिंपल प्रश्न करो. अगर आपके पास फ्रीडम है श्वास लेने की, तो आप श्वास का ध्यान रखते हो कि कार्य का ध्यान रखते हो? कार्य का ध्यान रखते हो मतलब ये ऑटो मोड है. अगर आप सो जाते हैं मतलब ऑटो मोड है. अगर आप खुद श्वास लेते हैं आपकी मर्जी से, आपके कंट्रोल से, तो आपको कभी नींद नहीं आएगी. तो वहां स्टार्ट करो, कुछ तो उत्तर देगा कि नहीं देगा वो. अगर श्वास लेने की फ्रीडम हमारे पास नहीं है, तो जिस श्वास के आधार से ये मन वचन का आया चलता है, क्या इसमें हमारी फ्रीडम हो सकती है? थिंक अबाउट. बच्चे को प्रश्न करो ना, भले वो सोचे गलत नहीं, कुछ तो बोलेगा ना. तो बोलेगा तो सोचने के लिए मजबूर तो होना पड़ेगा कि नहीं, कि आई एम राइट और रॉन्ग. अगर वो कहेगा मोटिवेशन वाला कि आप पॉजिटिव थॉट लेंगे, ट्रांसफर करोगे, तो आपका भविष्य चेंज हो जाएगा. तो हमारा प्रश्न बच्चे को ये है, मोटिवेशन वाले को नहीं है, बच्चे को ये है कि आपके पास श्वास लेने की फ्रीडम है, नंबर वन. नंबर सेकंड, आपके पास विचार करने की फ्रीडम है? पूछो तो सही उसको. अगर आप विचार करने की फ्रीडम रखते हैं, तो फिर बुरे विचार आए ऐसा क्यों बोलते हो मेरे को? आया या आपने किया? डिसाइडेड, यू गिव मी वन आंसर. विचार बुरे अच्छे आए या आपने किए? अगर आए मीन्स यू आर नॉट कंट्रोलर. अगर किया है देन यू आर कंट्रोलर. फिर आप मेरे को प्रश्न नहीं कर सकेंगे कि बुरे विचार क्यों आए, मेरे को नहीं करना है तो भी क्यों आया, मेरे को सो जाना था फिर भी विचार बंद नहीं होते. ये प्रश्न आपका नहीं होना चाहिए. फिर यू अंडरस्टैंड मी, इट्स रिक्वायर्ड द प्रिंसिपल. गोल गोल बातें नहीं चलेगी, यही तो कंफ्यूजन है. और यही तो मैंने कहा, हम
आपको साइंटिस्ट बनाने के लिए आया हूँ, जो मेरी दृष्टि है साइंस के बारे में वो ही आपकी होनी चाहिए, फिर दुनिया में कहीं भी जाओ प्रश्न वो नहीं है। मगर आप प्रश्न करोगे तो उसके पास उत्तर नहीं होंगे, क्योंकि उनके पास जो भी विजन है वो सिर्फ रिलेटिव ट्रूथ है, और आपके पास जो विजन है वो यूनिवर्सल ट्रूथ है, तो उसमें कंपैरिजन नहीं हो सकता। उनका उत्तर समाप्त हो ही जाएगा आपके प्रश्न के आगे, क्योंकि उनके पास व्यू पॉइंट है। क्या है तो व्यू पॉइंट की रेडियस क्या होती है? लिमिटेड होती है। यूनिवर्सल ट्रूथ तो इसके आगे कुछ है वो माने या ना माने, मगर उसको दिमाग में तो रहेगा, क्योंकि बात तो सही है। भले अहंकार के आधार से बाहर एक्सेप्ट नहीं भी करेंगे, मगर उसको मानना तो पड़ेगा कि बात तो यही है कि उसके आगे मेरे पास उत्तर, और जो मैंने कहा उसके सामने उसके सनातन से रख दिया तो उसके लिए मेरे पास उत्तर नहीं है। तो उनको सोचने के लिए मजबूर करो। क्या बताया? मैं विज्ञान बताता हूँ आपको, सोचने के लिए मजबूर करता हूँ, फिर कहता हूँ कि आप मेरे को प्रश्न करो, यू डिनाय करो कि ये गलत है। आप बोल सकते हैं, मगर इसके लिए आपको सही क्या है वो बताना पड़ेगा। गलत को गलत तब कह सकते जब आपके पास सही उत्तर है, तो जब सही उत्तर नहीं है तो गलत को गलत नहीं बोल सकते। ऐसा बोल सकते कि मेरे को समझ में नहीं आता है, मगर गलत अगर आपके पास सही उत्तर नहीं है तो गलत बोल सकते हैं नहीं है। या सुन लो, तीसरा क्वेश्चन स्वामी जी, जैसा अभी परिवार में बच्चे बड़े हो रहे, उनके समझो मैचेस देखे वो करे, तो परिवार में ज्यादा कैसा ज्योतिष के पास जाना, उसको पूछना, कुछ नया बिजनेस में करना तो उनको पूछना जाना, अब डिस्चार्ज परिणाम के रूप में तो जाना पड़ता, लेकिन उनको कैसा गाइड करे कि भाई ये सनातन सत्य की ओर गए तो ये पूरा व्यवस्थित के हाथ में है, हा? वो बोलते नहीं नहीं चलना पड़ेगा, तब अपन उनको क्या ऐसा कुछ विज्ञान के बारे में बताए कि उन्हें समझे कि भाई ज्योतिष विज्ञान विद्या को मैं गलत नहीं बताना चाहे, लेकिन उसको कैसे समझाए ये चीज के बारे में। मैंने उसके बारे में उत्तर दिया है, एक्चुअली एस्ट्रोलॉजी क्या है उसके लिए मैंने उत्तर दिया है, और चार सेंटेंस बताया। क्या बताया? ओनली द फोर सेंटेंस, उसमें पूरी एस्ट्रोलॉजी आ गई। जिसको समझना है वो समझ सकते, नहीं समझना है तो हम क्या कर सकते हैं, मगर हमारा काम अवेयर करना है। अवेयर होना ना होना वो आपका इंडिविजुअल सब्जेक्ट है, करना बताना ये मेरा सब्जेक्ट है, होना ना होना वो आपका सब्जेक्ट है। यह सुन लो, तो मैंने एस्ट्रोलॉजी के बारे में फोर सेंटेंस बताया है। हर बातों के ऊपर मेरा रिसर्च होता है, मैं कोई बात रैंडम नहीं करता हूँ, बिकॉज आई एम द रिस्पॉन्सिबल इन अ पब्लिक। ये जो बात हो रही है टीवी पे भी आएगी, तो आई एम रिस्पॉन्सिबल। तो मैंने कहा है कि एस्ट्रोलॉजी सब्जेक्ट क्या है। सबसे पहली बात है कि जो एस्ट्रोलॉजी है वो विद्या है, शास्त्र नहीं है। क्या है? विद्या है। विद्या इज इक्वल टू नेचुरल गिफ्ट। क्या बताया? नेचुरल गिफ्ट। वो शास्त्र नहीं है। तो शास्त्रों से जो कुछ भी एस्ट्रोलॉजी पढ़ता है वो आपके प्रश्न का उत्तर दे सकता है, मगर वो अप्रोक्सीमेट होगा, कभी 100% सही नहीं होगा। अप्रोक्सीमेट समझते हैं? तो सबसे पहली बात, ज्योतिष विद्या है, नेचुरल गिफ्ट है, वो शास्त्र नहीं। नंबर वन। नंबर टू, विद्या जिनके पास है, जिनके पास एस्ट्रोलॉजी की विद्या है, वो आपका भविष्य बता सकते हैं, बदल नहीं सकते। जिसके पास नॉलेज है उसकी तो बात ही नहीं है, मगर जिसके पास विद्या है वो भी बता सकते हैं मगर बदल नहीं सकते। सेकंड सेंटेंस। थर्ड सेंटेंस, अगर ज्योतिष किसी का भी भविष्य किसी प्रकार के प्रोसेस से बदल सकता है, तो पहले अपना भविष्य बदलेंगे या आपका? नहीं, रिप्लाई में डोंट लाफ, रिप्लाई में। अगर खुद का बदलेंगे तो बोर्ड की जरूरत है? यू थिंक अबाउट देन आफ्टर यू एक्सेप्ट इट। जरूरत पड़ेगी, वो बोर्ड लगाते कि उनका उसका भविष्य बदला नहीं है। यस और नो, मगर वो आपका बदल सकते हैं। फोर्थ एंड फाइनल स्टेटमेंट, ज्योतिष का घर किनको पैसों से चलता है? ज्योतिष का घर हम चलाते हैं, हमारा घर वो चलाएगा? यूज योर कॉमन सेंस, यूज योर
भी आप हंसते हैं, दुनिया चलती है, चलाने वाला चाहिए। यस और नो, बस जिसको जाना है वो जाए। मेरे पास तो ये सनातन सत्य मैंने बोल दिया, स्वीकारना है तो स्वीकारो, नहीं स्वीकारना है तो नहीं स्वीकारो, आपकी मर्जी है। मेरा काम बताना है, मेरा काम आपके वो शिष्य बना के जबरदस्ती देना नहीं है, क्योंकि मैं गुरु हूँ नहीं पर किसी को शिष्य। मैं तो स्पिरिचुअल साइंटिस्ट हूँ, अनुभव विज्ञानी, और जो मेरे विजन में मैं वही बताता हूँ। दुनिया स्वीकार करे या ना करे वो मेरा सब्जेक्ट। राम और कृष्ण इतने समर्थ थे फिर भी पूरी लाइफ के अंदर 25 व्यक्तियों के सामने प्रवचन नहीं किया, क्योंकि उसको सुनने वाला नहीं थे। इसका मतलब ये नहीं है कि वो समर्थ नहीं थे। यह सुन लो, तो सामर्थ्यता व्यक्तियों के आधार पर नहीं होती है, सामर्थ्यता व्यक्तियों के अनुभव में क्या बल है उसमें होती है। बाकी संख्या और संपत्ति वो पाप और पुण्य का आज है और कल नहीं है। मगर जिसकी बातों में सामर्थ्य होता है, पावर होता है, इनके जाने के बाद भी करोड़ों लोग इसको मानते हैं। यस और नो, क्योंकि पावर किसमें है? उनकी बातों में। जिंदे कितने लोग मानते थे वो इंपॉर्टेंट नहीं। और आज लोग क्या कहेंगे, स्वामी जी तुम्हारे सत्संग में तो 5-25-50 लोग आते हैं, और वहां जाते हैं तो करोड़ों लोग आते, लाखों लोग आते, ऐसा क्यों? मैंने सिंपल बोल देता हूं कि डायमंड की दुकान में नहीं होता है, करियाना की दुकान में होता है। आप समझ गए ना, डिटेल में कहने की जरूरत जब हंसने लगे। भीड़ कहाँ होती है? डायमंड में तो दिन में एक भी कस्टमर नहीं जाता है, ऐसा होता है कि नहीं होता है? तो ये डायमंड की बात है, ये करियाने की बात, तो ऐसा तो होता रहेगा। और मेरे को फिर संख्या का इंपॉर्टेंट ही नहीं है, क्योंकि मैं शिष्य बनाता नहीं हूं, तो व्हाई आई एम काउंटिंग। और इतना जरूर ध्यान रखो, ये मेरा दर्शन जो अनुभव का है वो आपके सर्टिफिकेट के ऊपर डिपेंड नहीं है, और आपकी संख्या के ऊपर डिपेंड नहीं है, वो है और रहेगा। नाउ यू अंडरस्टैंड और नॉट? कोई भी व्यक्ति नहीं मानेगा तो भी वही रहेगा, क्योंकि अनुभव की बात किसी के मान्यता के ऊपर, सर्टिफिकेट के ऊपर आधारित नहीं है। जब मेरे को अनुभव हुआ है, महावीर को अनुभव हुआ, दुनिया नहीं मानेंगे तो क्या वो कहेंगे? नहीं हुआ ऐसा वो कहेंगे क्या? आप नहीं मानते इसलिए मेरे को नहीं हुआ, ऐसा कहेंगे? ये अनुभव मेरी बात है, आपको नहीं मानना है वो आपकी मर्जी है। यह सुन लो, तो जो अनुभवी व्यक्ति है किसी के सर्टिफिकेट से वो जीते, बस यही तो इसकी खुमारी होती है। क्या होती है आप समझे ना? तभी तो आप 11 से 1,11,000 दोगे, वो टेंशन नहीं देंगे तो 1,11,000 कैसे बढ़ेंगे, उसका दाम कैसे बढ़ेगा? वो टेंशन 11,000 तो एंट्री कर दिया, फिर आपको टेंशन देंगे तो फिर 25 होगा, और टेंशन देखो तो 51 होगा, और टेंशन देखा तो लाख होगा। जितना ज्यादा टेंशन इतनी फीस ज्यादा, That is the policy of business. डॉक्टर कहेंगे आपको, आप आए ये लेबोरेटरी टेस्ट करवाया आपने, इसमें आपका हार्ट का बहुत टेंशन है, अब 6 महीने में मर जाने की संभावना है, तो इसीलिए आपको ऑपरेशन करना पड़ेगा, और ऑपरेशन करने के लिए पहले कंसल्टेंट फी 25,000 रुपया देना पड़ेगा, फिर आपको 5,00,000 रुपया ऑपरेशन के लिए जमा करना पड़ेगा, ये नहीं करोगे तो ऊपर जाना पड़ेगा। ये नहीं कहेंगे तो आप सुनो पैसा कैसे निकालोगे? नहीं समझ में आया, आया कि नहीं? तो ये भी सब तो ऑटोमेटिक ही हो रहा है ना सर, आप बोल रहे कुछ हाथ में ही नहीं है। हो रहा है, ज्योतिष किया तो जाएंगे, हो रहा है ऑटोमेटिकल, देना लिखा देंगे। फिर बात आ गई एक्शन की, और मेरी बात है डिसीजन की। बार बार मैं बोलता रहूंगा, आप गलती करते रहोगे मैं करेक्शन करता रहूंगा, आप गलती करते रहोगे मैं करेक्शन करता रहूंगा। मेरी बात किसके ऊपर है? आपका प्रश्न किसके ऊपर है? यही तो भ्रांति है। मैं विजन की बात करूंगा, आप एक्शन में ले जाते हो, मैं विजन की बात करूंगा, आप एक्शन में ले जाते हो, मेरी बात एक्शन क्या ही नहीं। मैं पहले साफ बोल देता हूं, मैंने कितनी बार कहा कि मेरी बात किसके ऊपर है? चेंज योर विजन, चेंज योर विजन।
I am not talking about your mind, speech and action, because it is a control and governed by the law. तो वो मेरा विषय है। कितनी बार मैंने कहा? कहा कि नहीं कहा? हाँ या ना बोलो? तो मैं अपनी बात पलटता हूँ? आप बार बार पलटते भूल जाते, मैं क्या करूँ? इसको कहते हैं सिद्धांत एक बात है, ये श्रद्धा की बात। श्रद्धा की बात क्या होती है? गोल गोल कभी ये बोलो, कभी ये बोलो, कभी ये बोलो। इसमें कोई एथिक या प्रिंसिपल नहीं होते, यहाँ तो प्रिंसिपल है। आप मानो तो भी वही है, नहीं मानो तो भी। सिद्धांत कभी परिवर्तन नहीं होगा, नहीं मानोगे तो भी। यस और नो? और किसी को क्या प्रश्न करना है? यू कैन आस्क एनी क्वेश्चन। करना है आपको? आपको आपको कुछ प्रश्न करना है? इफ यू कहे तो छोटे में सब कुछ समझा दिया। नहीं, मेरा काम तो यही है, आप प्रश्न करो, उसमें उत्तर देने के। मैं कभी ऐसा नहीं कहूंगा कि ये प्रश्न का उत्तर मैं नहीं दूंगा, या तो ये मेरे विजन में नहीं है, या तो मैंने पढ़ा नहीं है, या तो सुना नहीं है, या तो मेरी सोच में नहीं है, या तो आपको जरूरत नहीं है। ऐसा उत्तर मेरा कभी नहीं होगा। ये उत्तर जिसके पास थियोरेटिकल विजन होता है, शास्त्रों का ज्ञान होता है, सुना हुआ ज्ञान होता है, उनके पास ये विजन रहेगा कि वो चॉइस करेंगे किसको प्रश्न का उत्तर दूँ या नहीं दूँ। ये उनके खुद की अनएबिलिटी है, मेरे पास अनएबिलिटी नहीं है। तो मैं हर प्रश्न का उत्तर देता हूँ और फॉर्मली देता हूँ। क्या देता हूँ? गोल गोल नहीं देता हूँ, बस। माय विजन इज वेरी क्लियर। स्वामी जी, वास्तु क्या है? जो वास्तु वाला बोलते बेडरूम है, वहाँ किचन बनाओ, किचन है वहाँ बेडरूम बनाओ, तो अच्छा होता है। ये सब बोलते हो क्या है? अगर वो ऐसा नहीं कहेंगे तो आप फिर कैसे देंगे उसको? बनाना तो आपको है, तोड़ना भी आपको है, पैसा भी आपको, उनको भी देना है, इनको भी देना है। नहीं समझ में आया? ऐसा नहीं बताएंगे तो फिर आप फीस कैसे दोगे उसको? कुदरत यह कहती है कि वास्तु शास्त्र सही है, गलत नहीं है, मगर वास्तु शास्त्र का मतलब होता है आपको जो कुदरत ने संजोग दिए वो आपके कर्म के फल स्वरूप दिए हैं। इसको बुद्धि से चेंज करने से आपका भविष्य परिवर्तन नहीं होगा। अगर राम को वनवास जाना पड़ा, उस समय किसी ने कहा होगा कि आप शनि मंगल या गुरु की विधि पहन लोगे तो ये चेंज हो जाएगा। बोलिए, अभी ये दरवाजे से नहीं उस तरफ जाओगे तो आपका वनवास चेंज हो जाएगा, ऐसा होगा ना? ये उल्लू बनाने का रास्ता है, दुनिया चलती है, चलाने वाला चाहिए बस। यस और नो? ये क्या है? इंसान को ऐसे लोग, कॉमर्शियल लोगों ने ऐसा लपेट में ले लिया है, इससे बाहर निकलना उनके लिए बहुत टफ हो गया। यही बात बोल रहे थे, इतना ऐसा जकड़े गए, बाहर ही नहीं आ सकते। बैठो ना भी, गरीब को तो बंद कर दो। एक होगा, कोई कोई बात, वो एक बार की सत्संग था अपना। किसी को प्रश्न अपने दिमाग में है और पूछने का मौका नहीं मिला है, वो अपना प्रश्न का उत्तर ले सकते हैं प्रश्न करके। किसी के दिमाग में कई समय से प्रश्न चल रहा है और वो उसको प्रश्न पूछने का मौका नहीं मिला है, वो मेरे को प्रश्न कर सकते हैं और फिर बाद में हम इसको समाप्त करेंगे। ये तो ये मैंने कहा नहीं, ये काल कैसा है? एक मिनट, नहीं शांत रहो, प्रश्न नहीं करोगे मगर शांत तो रह सकते हैं ना। अभी मौका देगा आपको बोलने का, सत्संग खत्म होने के बाद आप कुछ भी बोल सकते हैं किसी के साथ। तो मेरा कहने का मतलब इतना है, जो अमूल्य चीज है उसकी वैल्यू समझने वाले लोग इस वर्ल्ड में बहुत कम होते। महावीर जब बोले तब भी सुनने वाले कम थे, कृष्ण बोले तब भी कम थे और राम बोले तब भी कम थे, क्योंकि लोगों को रिलेटिव सत्य की वैल्यू होती है, सनातन सत्य की वैल्यू होती नहीं है, क्योंकि उसका डेवलपमेंट नहीं है। क्या नहीं है? डेवलपमेंट नहीं है, और इसीलिए उसको जो मैजिक बातें होती, मैजिक समझते हैं ना, चमत्कार की बात है, इसमें बहुत रस है। पैसा दे के वहां जाएंगे, यस और नो? और अमूल्य चीज जो मफत मिलती है उसकी वैल्यू नहीं है, और इसीलिए राम कृष्ण महावीर मिलने के बाद भी हम भटक रहे, क्योंकि वैल्यू हमने नहीं किया, वो तो मोक्ष में चले गए, हमने नहीं किया तो हम भटक रहे। मगर आज तो जागो, आप समझे?
वो इसको कहते हैं गाढ़ अहंकार, मिथ्या अहंकार, जो ब्लाइंड ब्लाइंड समझते हैं। वो इतना गाढ़ हो गया है कि मैंने अभी भगवान की परिभाषा बताई, फिर भी मेरे को मालूम कि कम से कम 50% लोग तो एक्सेप्ट हार्डली नहीं करेंगे सिद्धांत बताया, फिर भी क्योंकि मेरे को माइंड सेट समझते हैं, दैट्स इट, आई विल ट्राई माय लेवल बेस्ट। कई लोग कहते कि स्वामी जी आप पूरे विश्व को विज्ञान देना चाहते, तुम अकेले है कैसे हो सकता है? मैंने बोला तुम अकेले मानते हो, आप गलती है, राम भी अकेले थे, कृष्ण भी अकेले थे, मयूर भी अकेले थे, मयूर लाख लाख नहीं थे, कृष्ण लाख लाख नहीं थे, राम लाख लाख नहीं थे, लाखों करोड़ों लोग उसको मानते हैं। तो प्रश्न इंडिविजुअल का नहीं, प्रश्न है पावर ऑफ योर एक्सपीरियंस किसका है, दैट्स इट। आज के अनुभव में आपके पास पावर है तो आज नहीं तो कल दुनिया को मानना ही पड़ेगा, क्योंकि ये मेरी बात यूनिवर्सल ट्रूथ की बात है। और जिसको आगे बढ़ना है आध्यात्म के मार्ग में, मुक्ति के मार्ग में, सनातन सत्य के मार्ग में, इसको यही विज्ञान फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि ये विज्ञान मेरा नहीं है, सिर्फ ये यूनिवर्सल ट्रूथ साइंस का एक्सपीरियंस मेरा है जो मैं आपके सामने। और आपको भी ये विज्ञान समझ के विज्ञान को ही फॉलो करना है, मेरे को फॉलो नहीं करना है, या गुरु शिष्य की बात नहीं है, इट्स वेरी क्लियर। और इसीलिए मैं कहता हूं दुनिया में ऐसा यूनिक विज्ञान प्रेजेंट हो रहा है जिससे इन अ फ्यूचर विद इन 5 to 10 years मैक्सिमम दुनिया के करोड़ों लोग ये विज्ञान के चाहक होने वाले ही है, मेरे को डाउट नहीं है, क्योंकि दुनिया में इस विज्ञान का कोई ऑप्शन नहीं है। क्या नहीं है? ऑप्शन। धर्म का बहुत ऑप्शन है, साइंस का ऑप्शन, कुदरत कानून का ऑप्शन हो सकता है, लॉ ऑफ नेचर का ऑप्शन हो सकता है, सनातन सत्य का ऑप्शन हो सकता है, रिलेटिव सत्य का हो सकता है, यूनिवर्सल ट्रूथ का नहीं हो सकता है। तो मानना ही पड़ेगा। और इसीलिए मेरे को विश्वास है कि मेरा जो जीवन है, मेरा श्वास है और मेरा प्रयास है, वो कभी निष्फल नहीं होगा। और उसमें संख्या को ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, लोग कहीं से आते हैं। आप देखो अभी तो YouTube में 2000 वीडियो ऑलरेडी आ चुके हैं, कितने 2000, इसको देखने वाले लाखों लोग हैं, आप समझे, लोगों को इंटरेस्ट होता है। मैं किसी को बताने या मनाने के लिए नहीं जाता हूं, लोग स्वयं वो देखते हैं, स्वयं वो सुनते हैं, फिर कहीं से उसका मोबाइल मेरा लेके मैसेज भेजते हैं, स्वामी जी आपके सत्संग मैंने एक सुने, दो सुने, तीन सुने, मेरी पूरी दृष्टि ही चेंज हो गई, मैं टेंशन मुक्त हो गया। वो खुद बताते हैं बिना मिले, नो प्रोसीजर, आपको ज्ञान लेना है, आज्ञा का पालन करना है, ससाधन करना है, ये सब्जेक्ट ही नहीं है, मंदिर को मानना है, मंत्र को मानना है, सब्जेक्ट ही नहीं है मेरा, अब मानो या ना मानो, दैट इज नॉट माई सब्जेक्ट एंड नॉट माई एक्सप्लेनेशन टू यू। आपको किसको मानना है वो आपका सब्जेक्ट है, विज्ञान मेरा नहीं है। अगर आपको बियॉन्ड पैकेज जाना है, बियॉन्ड फॉर्मेट जाना है, तो ये विज्ञान समझना पड़ेगा। बाकी तो फॉर्मेट सबके लिए है, यू फॉलो द एनी फॉर्मेट ऑफ द यूनिवर्स, इट इज ओके, वो धर्म है और रहेगा। और किसी को प्रश्न है? ओके, प्रार्थना बुलाते हैं। हे अंतर्यामी परमात्मा, आप हरेक जीव के अंदर विराजमान है, वैसे मुझ में भी विराजमान है, आपका स्वरूप, वो ही मेरा स्वरूप है, मेरा स्वरूप शुद्ध आत्मा है, हे शुद्ध आत्मा भगवान, मैं आपको अभेद भाव से अत्यंत भक्ति पूर्वक नमस्कार करता हूँ। अज्ञानता के वश मैंने जो जो दोष किए हैं, वो सभी दोषों को आपके समक्ष जाहिर करता हूँ, उनके लिए हृदय से क्षमा याचना चाहता हूँ। हे प्रभु, मुझे क्षमा करे, क्षमा करे, क्षमा करे, मुझे क्षमा करे, क्षमा करे, क्षमा करे, और
बार बार ऐसी गलतियां न करूं और बार बार ऐसी गलतियां न करूं, ऐसी आप मुझे शक्ति प्रदान करें, ऐसी आप मुझे शक्ति प्रदान करें। हे शुद्धात्मा भगवान, हे शुद्धात्मा भगवान, आप ऐसी कृपा करें कि आप ऐसी कृपा करें कि हम में से भेदभाव निकल जाए, हम में से भेदभाव निकल जाए और अभेद स्वरूप प्राप्त हो, और अभेद स्वरूप प्राप्त हो। आप और हम, आप और हम अभेद भाव से, अभेद भाव से तन्मयाकार रहे, तन्मयाकार रहे। जय सच्चिदानंद, जय सच्चिदानंद, जय सच्चिदानंद, जय सच्चिदानंद, जय सच्चिदानंद, जय सच्चिदानंद।